wait for more students. They will keep coming and going. So we'll start the official session now. Before we start the official proceedings, I just wanted Haris Aftab, who is a student of final year chemical engineering, to recite few verses from the Holy Quran, and then we will start the official proceeding. So yeah, sure. Haris Aftab, I am unmuting you, and you can recite a few verses from the Holy Quran. Thank you, and Jazakallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب صدق الله العظيم. Jazakallah, and thank you very much Haris Aftab for such a nice recitation of Holy Quran. I welcome our respected guest speaker Ahmed Shakil and Ujala Farooq. Also I welcome Fahad Ali Rabbani, who is the faculty of Chemical Engineering Department, and I also welcome all the students gathered here to get some information related with a very, very important scholarship, international scholarship, Erasmus Mendel Scholarship. So both of our honorable guest speakers will go through a very informative session on Erasmus Mendel Scholarship, overview, opportunities, and detail. And I hope all the students will get maximum out of it. So during the presentation, I'll mute the mics for all the students. Only the presenters can speak. And if you have like any question, you can raise hand and you can put your question in the chat box. And later on, we can ask from the our honorable presenters, right? So just give me, let me give you a brief introduction of Ahmed Shakil and Ujala Farooq. I know Ahmed Shakil because I have worked with him for almost, I think, couple of years. So, yes. So Ahmed Shakil is now doing a PhD from TU Delft, Netherlands. And before that, he was a lecturer in chemical engineering department with me. He is a very important guy for all of the students right now because he did his master's from three different countries on Erasmus Mendel Scholarship. So he is the best guy for you, who will guide you that how you can achieve this particular scholarship. And similarly, we have Ujala Farooq with us. She was also a lecturer in chemical engineering department for a couple of years. And she's also doing her PhD from TU Delft. And she was also a scholarship holder, Erasmus Mentor scholarship holder. So both of these presenters and guest speakers
are the best for you guys to take information from. So I hope that this session will be very, very informative for all the students, because it's the right time to apply for this particular scholarship. So I think I will mute myself now and give control to both of my respectable speaker. And if we have any trouble or any questions, then we will be very happy to resolve them. So I guess over to you, Ahmed Shakil. Okay. Thank you, Dr. Zuhair, and good afternoon, everyone, and good morning for us. Yeah, and thank you for our brief introduction. So I will skip maybe this part because it's already explained, but I want to focus here my email ID, because in case if any student wants to contact in future for a document review or for any other question, he or she can contact me through this email ID. And I would not prefer to be contacted through WhatsApp or Messenger, because sometimes we got so many questions from students through these platforms, and I think it's a bit irritating. Especially for me. Yes, so I would really suggest to contact us through email ID, because then it's more like official and it's easier for us to respond. So I would really prefer to note down this email ID. And then this is already gone through. So I think maybe you already saw this slide, but I just want to go through it very fastly, that these are the things that we are going to cover in this lecture. So first and the foremost thing that I want to cover in this lecture is obviously our Erasmus Mundus Master programs and the details about those programs. And then we can further go through the documents which are needed and how we can apply for this scholarship. And apart from Erasmus Mundus, there are a lot of other scholarships. So I tried to put some scholarships at least apart from Erasmus Mundus, so that you can get an idea that which kind of scholarships are available other than this, and how you can target it, and what are the benefits of those scholarships. And at the end, because sometimes you need to send an email to professors to get acceptance first and then to apply in master's, so I will briefly touch upon that topic at the end. And last topic will be, what do you do if you have a bit lower CGP, how you can improve it, or how you can improve your profile. So that will be more or less whole session, and I will try to keep it as short as possible so that we can have more time for discussion and question and answer session. Okay, so I will start with this very nice pictorial representation that which sometimes represent very well the behavior of students, that everyone wants to get a scholarship, because when you ask the question who wants scholarship, everyone is in. But when you ask that, okay, who wants to work hard for scholarship, then there is a bit silence. So that's actually not very good. So if you are here in this session and you really want to get any scholarship, then keep it in mind that you're going to work very hard for it, because no one else is going to do it for you. It may be your scholarship and you are going to achieve it through your hard work. We are here to guide you, but we cannot apply for you. So keep it in mind. And then these are, you can say, four very important things for any scholarship to get, that you are updated or informed that, okay, what are the requirements, what are the documents, how to apply it. So first step is this one, and then you need to organize yourself, you need to organize your documents, everything, and then you should be very confident to apply. And last thing, because when you will apply for a scholarship, you will get rejection as well, so don't get lose hope. So what you have to do, you have to apply again and again. So if you are consistent, at some point you will get some scholarship which you are targeting. So don't lose hope. That's another very important message if you are hunting for scholarships. Okay, that's my favorite picture. It represents, I think, very well the whole situation. So you can find very, I think, interesting things here. So yourself, and also, I think, your friends here, the wall. What is the wall here? So mainly, I think, laziness, lack of understanding. And these are your potentials, and here is your target. So you want to overcome these things, and you want to go there. So that's a kind of pictorial representation. Okay, now you can see. That's good. Okay, so let's start with Erasmus Mundus. So why Erasmus Mundus is important, or what are the main benefits? So it's a very unique
learning experience in Europe. Why? Because it's mostly a double degree or joint degree, or even I think you can get multiple degrees or at least transcripts, because you are going to study in more than one university, which is main requirement. You cannot do in a single university. So at least you have to go to two universities or more than two. So that's a kind of a condition in this term. And also when you visit two or three European countries, you are going to experience different research environment, cultural experience, linguistic skills. So it's full of enjoyment and also entertainment and experience and also your degree. So it's a complete package with fully funded things. So it's everything included. So I would say a complete package for you. That's why it's quite difficult as well to get it, because as it is very good and unique experience, so everyone is looking for it. And that's why you need working hard for it. Okay, and then there are actually different tracks in this Erasmus Mundus scholarship, because it's mainly funded from European Union. So they made different tracks, but for you, it's not important what is the meaning of other actions or tracks. You are just mainly focused on your master's, because I think most of the students here are looking for master's scholarships. So I will just focus on joint master degrees. Okay, so as I just mentioned that in this scholarship, you have to visit different universities. So you will find a consortium, they call it a group of universities, that will be involved in each program. And for each university where you will visit, there will be a coordinator, and also there will be a coordinating institution, which will handle all the things related to your program. So that's important to know that who is your coordinator in that university when you are there. And these are some disciplines that you can find in these Erasmus Mundus master programs. And maybe you are a bit confused that you cannot find chemical engineering there, but don't get confused, because the other thing is that these master programs are not like really generic things. It's like very interdisciplinary. You will find chemical engineering, chemistry, and environmental engineering together in one program. So don't get confused. Try to read the details of each program. Then you will get more understanding about it. So these are some, you can say, major disciplines that are usually covered in these programs. But I will later on explain more programs about chemical engineering, maybe. This is the slide, maybe, which is quite important for you guys. So you can maybe read out some of the programs so you can see, maybe I can help you, especially if you see this one. So you can find at least chemical innovation and regulation. And this is related to master program in advanced materials. It also comes under chemical and materials engineering, nanoscience, and nanotechnology. And then if you see management and engineering of environment and energy, so it's like a mixture of chemical and environmental. Here, this is, yeah, you can see this one is bold, because one of our students from 1-5 session, I think she currently is doing her thesis, or I think she already completed. She's about to start her PhD. Yeah, she's about to start her PhD in Marie Curie, which is another very prestigious scholarship. So she got that scholarship after completing Erasmus Mundus Master. So you can see there are a lot of opportunities coming after this scholarship. So it's again a plus point. And then there is another program which I make it bold, because now the student that I mentioned before, Abdulrahman Chokhtai from 1-6 session, he admitted in this program, and last week he just started his program. So he's here in France. And also I think this one is also interesting. I think they started quite recently, this biological and chemical engineering. So at least you can see at least more generic thing, chemical engineering for sustainable bioeconomy. So it's more even directly related to chemical engineering, but I think when you will read, so what you have to do, so first I will say that, okay, this is the link. You can find the complete list of programs, because this is, I think, just 5 or 9 programs. This is 9 programs, but when you will go to this link, you will see, I think, 100 plus programs. So it's around 135. So when you will open the link, you will see something like this. So you will see catalog where you will see programs list by list. So what you have to do, be carefully, you have to select your intake, year of intake, which will be for you, it's 2022. So from here, you will first select 2022 and you will filter it. So then you will see only the programs which are available for 2022, because sometimes
programs are not longer being offered because sometimes after 5 years, the European Union stopped their funding. So be careful, don't apply in the programs which are not being offered. So you need to filter it first, and then you will see the available programs. And then you will see the complete list, and then you have to find the programs which are more, which you think that, okay, this is interesting and it is more related to your background. So that's a kind of overview of the link, that what you will see there and how you need to filter it. You can even filter on the basis of field of study, country, or ECTS credits, because I think some programs is 1 year, but mostly of them are 2 years. So don't worry about that thing. Okay, so because I think most of the times I got questions from the students that, okay, now we see the list, but how we are going to select our program? So first, very important thing which you need to note down, that for Erasmus Mundus scholarship, for every year or for every cycle, you can only apply to 3 programs. You cannot apply more than 3. Or if you try to apply more than 3, your all applications will be rejected. So you have to select only 3 programs which you think that, okay, these are the most perfect ones for you. And then how you are going to select it? There, I think, 1 or 2 ways. Maybe I think I written here as well, so maybe you can read yourself as well. But from my point of view, first thing is that don't try to look for generic names. Try to read the description of the program and see the interdisciplinary nature of the program, that how it is connected to chemical engineering and maybe how it is blended with some other disciplines. Because nowadays, especially abroad, if you're looking for opportunities abroad, they are more interested in interdisciplinary work, not only very generic. Because I think from research point of view, I think it is always interesting if you are doing something interdisciplinary, like a combination of, let's say, in chemical environment and sometimes chemical and software engineering, like modeling for chemical engineering. So it's always interesting if you have, or if you are doing something which is interdisciplinary. So try to find those programs which have this interdisciplinary nature, because that will be very interesting for your profile. And also then you can see from the requirements that if they mention something related to chemical engineering, because if you select a program which is totally different from your background, then you need to justify as well that why you want to do this program. So be careful, you need to be somewhere in the mid. Like it's something related to your background, but maybe it can be a blend of something other. So that can be a hint. And the other thing which is important is that, let's say if you want to do PhD, then you need to think, okay, that which research fields are more like hot topics nowadays, because then you can further select like nanoscience and nanotechnology or modeling and simulation, but energy, but you think that, okay, these research fields are more growing these days. So if you will get into that program, then it will be more chances that you will easily get PhDs as well. So that's another kind of selection criteria that you can choose to select your programs. But I think at some point, if you are really confused, let's say you filter and then you find, let's say, 5 programs, and you cannot figure out that which 3 are best ones, maybe you can contact us to find. But at least you need to do some hard work before. You need to know what are the basic requirements, what is the nature of the program, because you cannot say that you just pick the name and then you just start asking us. That's not a good approach. So first do your homework, and then you can contact us that, okay, I did all the work, but I'm still confused that which programs are best. So that's a kind of approach. And what is your interest? Exactly, your interest is also important, yeah, because you will see that, okay, if you see that, okay, this is, let's say, simulation or modeling and simulation, and then you see, okay, that this is not my cup of tea or this is not my interest, then you can say, okay, I'm not going to select this program. Yeah. So it's something related to your background and interest. It depends either you are more like more experimental work, or you are more on a simulation side or something. So it's totally depend on you. Yeah. Because if you are doing a very good master or like a very good program, but like you are not able to achieve a good we don't call here a GPA or CGPA, but the average, then it like doesn't mean anything. Yeah. So that's kind of a hint that how you have to select 3 programs. So keep it in mind, 3 programs. I am always insisting it, because sometimes students forget it. And if you are forgetting this thing, then you will be totally ineligible for the program, because then you will apply more than 3 and all applications will be rejected, because they have a kind of a common data set and they will know that you applied more than 3 programs. And then you will be totally out of your
selection criteria. So don't do that. You can apply less than three, but you cannot go more than three. You can apply maximum three. Okay, so there are actually two categories for you guys. If you are living in Pakistan and you never visited Europe before, then you don't have to get confused. You are always eligible for category A scholarship, which is for third world countries citizens. So don't worry about that. You are always falling into category A scholarships. So I will not explain it. And then this is a kind of, you can say, monetary benefit, because sometimes students are looking for something which at least cover everything, and sometimes they also want to save something. That most okay, interesting yeah, for most student. Interesting part for some students, not for all of them. I'm not making it general, but for some students, I know that sometimes they look okay. What kind of funding they have? How much is it funded? Is it fully funded, or can we save something, or can we send some money to home? Something like that. So for this scholarship, I can guarantee you that I think this is one of the most highly funded scholarship, and I think this is the top one. As far as I remember, I never found a scholarship which is paying more than this. You can so this spend is, more and then you yes, can save a lot as exactly. well. Exactly. Because from monthly allowance, I think even if you are living in a very expensive country like or expensive city, so I think even you can still save from your monthly allowance. And apart from that, you have this huge installation and this participation cost. So you can get one lump sum amount, which you can save easily. Whole of it, which is too much in Pakistani currency. So maybe I'm putting too much focus on financial, so I will skip this part now, but you get an idea that why this scholarship is also difficult to get, because it's fully funded and more than fully funded. Yeah. That's another reason which makes it more competitive. But this can be a motivation as well. Yeah, this can be a motivation as well, especially for some students. I don't know. No, I think it's for everybody. It depends. I cannot generalize because I know some students are really focused on research studies, and yeah, some of them are combined, like, okay, I want to do study and research, but I want some monetary benefits as well due to their financial condition, so it depends. Okay, so in this slide, I think one thing is again repeating, that's why I'm repeating again and again, so that you can remember this is maximum of three courses or three programs that you can apply. And another thing which is important, that you don't have to apply for university admission and for scholarship separately. There is only one application and it will be considered for everything. So your admission will be confirmed and also your scholarship. So you just have to go to the website of the program and there will be an online form. You fill it, you apply it, and then it will be considered for the university admission and also for the scholarship. So it's a kind of a simple procedure that you don't have to get acceptance, you don't have to apply for university admission, and you don't have to apply scholarship separately. It's just one application. So that's easy. So deadlines, when you can apply and when the programs will be open and when it will be closed. So these deadlines are generic because I told you it's about 135 courses. So I cannot put a single deadline. So I just try to cover a range. So you can see the application deadline is mostly in between October to March. So I think some programs are already open and I think they're going to, I think, close very soon, I guess. January, February. Yeah, or sometimes in December. I know some programs yeah. that I think they close the application program in December. So you need to a bit hurrier, try to find the programs and immediately check the deadlines so that if the deadline is approaching soon, so you have to prepare your documents very soon or very fastly, and then you can apply before the deadline. And then for acceptance notification, is I think it's always in between April and June for all the programs more or less. And then the start of the program is obviously from August to November next year for 2022. Usually it's the start of September. Start of September. For most of the programs in September, but sometimes if you have some delays due to Corona or something else, then it can be postponed, or sometimes it starts even earlier. They have this startup week, or I don't know how they call it. Inauguration. Yeah, inauguration. Or, yeah, something like this for the first week for to know each other, for yeah. to have a overview of the university. So that's a kind of a open day week kind of thing. So that's now how you get it about here, the deadlines. Okay, I think that's most important part, because this will applicable to all the scholarships. So this is not only for Erasmus Mundus, it's for every scholarship. So maybe listen carefully and maybe keep it in mind and note down everything what I say, or maybe if you have any questions, you can ask maybe now or later on.
because I think this is the part where a lot of students have questions. Yeah. So you can see a list for Erasmus Mundus. This is the things that you need to prepare for. Other scholarships, maybe there are some other documents, but I'm not going to cover that. But I think for other scholarships, these are also the major things. So first, online application form that I mentioned that you need to fill in for every program separately. So it means if you are going to apply three programs, you will go to three different websites of their programs and you apply three separately from their online platforms. And then you need a motivation letter, of course. And please don't submit the same recommendation letters or SOBs. Recommendation letter you can. Recommendation letter, yeah. Sometimes even SOBs like the motivation letters or NOMI. Mm-hmm. So motivation letter and CV, I think these two documents you can say the core of your profile or your application, core of your application, because here they will see all your details, major details. So be careful with these two documents and then recommendation letters. Sometimes these are also critical. Yeah. Because if you made a blunder here, then sometimes they noticed it and sometimes they want to contact or they want to ask from your referees that what kind of profile you have, what kind of academic background, what kind of personality you have, your character, your skills. So these kind of things they can ask from your referees. So be careful with this thing as well. And then IELTS and TOEFL certificate or EPC in English proficiency certificate or language proficiency certificate that you can get from your university. So I would recommend to apply for or to attempt IELTS or TOEFL because then it will improve your profile and then your chances of selection will get high. So don't go for the language proficiency certificate, but if you don't have IELTS, then you can go for at least something. So don't get confused that, okay, if I don't have IELTS or TOEFL, I'm not going to apply it. You can still apply in some programs, not all of them, because in some programs they clearly say that you need IELTS or TOEFL. But in that program, you cannot apply, or maybe some say that, okay, you can apply, but later on you need to provide IELTS or TOEFL certificate. So it's a kind of a mixture in different programs. So you need to see yourself, and then of course your degree and transcripts, proof of nationality, and then place of residence. I will explain all these things one by one now in more detail. So, motivation letter. And I think a lot of students are going to write it. I also maybe mention here that in some program is called SOP, Statement of Purpose. So cover SOP, letter, well, I think cover letter as well. Yeah. So it depends from program to program, but I know that many students confuse between a motivation letter, SOP, SOP statement of purpose, and cover letter. So all these things are same. You can find some samples from internet that the first two lines are a little bit different for motivation letter, SOP, and cover letter. But just first two lines. Otherwise, it's same. In a cover letter, I think you need to put your name and date. Yeah. So the kind of a format is different. Format is different, but then the structure inside the body is same. Yeah, content is same. But I will emphasize again and again that please don't submit the motivation letter, SOP, or cover letter. Same in all three programs. Like I know some students did this, so please don't do that because every program has its own requirement. So you cannot, submit a same SOP or motivation letter to each program. Yes, perfect. Yes, so I think that's one of the most important things as well, that because if you selected three different programs, it means that three programs are totally different, at least not totally, but maybe let's say 50% is different at least. I know some students like, because in the end paragraph of a motivation letter or SOP, you have to write the university and you have to pick the university, like, oh, which main university you want to consider, because there are so many options. Yes. And some students like even submit the, they submit, first, for example, first program was in France. And then for a second program, there was no relation with France, but some students submit the same SOP to a second program, which was in France. Yes. So it's a big blunder, Yes, exactly. So you need to be really careful while preparing these documents, especially if you are going to apply three different programs. So you need to make it separate. So that if you even forgot to change one thing, which is related to the other program, they will see it. And then they will know that you apply in that program and you didn't even bother to change the name or you forgot something. So that would be a big blunder. Yeah. And they will
immediately put your application aside. Even that if you are not serious offer, and you don't want that scholarship. So don't do no. that. Because they have a lot of applications, so they are not going through the application if you made very silly mistakes. And the people so are very it. Smart, so they can pick in a, you know, in a second. Yes, exactly. Because I think they are doing it for a long time, yeah. so they know how to filter it. Yeah. On which criteria they can easily filter your application. Because they don't have so much time to go through the whole application or to read word by word. So they will try to find some blunders. If they don't find it, then they will go into detail. But if they find any big mistake, you will be aside. So I think now I can explain what is written here in the slide. So first thing is you need to write something which belongs to yourself. Because I remember and I think read so many letters of motivation in which they try to write like an English literature book or English literature thing. They try to write very fancy things which applies to everyone. So don't do that. You can start with maybe 2-3 lines, very generic, that how you got into this field or why you are interested in research or what was your, you can say when you were a child, what were you thinking about research or something like that, but don't drag it, like 2 paragraphs are too much. So I think 2-3 lines is enough. And then they want to know about yourself, not very generic lines. So it should be very personal. So you need to discuss about your academic achievements, your academic profile, your relevant courses, your relevant labs, your relevant projects, your relevant, you can say volunteer experience or internship experience, but I'm focusing on relevant. So if you have anything relevant to that program, put it in the letter of motivation. Don't put everything which is totally not relevant, especially related to your academics. Because let's say during your program or during your bachelor's, I think you studied, let's say in a rough, let's say 30, 40, 50 different courses, but then you need to find it, okay, these 3 courses are really relevant to this program, so you need to explain maybe a bit about those courses, what you learn, and what makes you motivated about this program, so you can link your courses with the program, something like that. And then your internship experience, that if you think that, okay, this internship is a bit related to my program, then you can link, you can try to make a link. And if you have done any research project or your final year project, if it is directly related to the program, be elaborated to try to make a connection. And if you think that it's not totally related, maybe you can just put the name or something, but don't explain it, because then it will be maybe not really relevant. Actually, you know what I'm thinking, that maybe we can explain these things like motivation writer, how to write in Urdu and English mix, because maybe a student can, you know, relate or understand more. Even for me, I think it's not a big problem. Because maybe we are speaking very fast. Or yes, something. Maybe. Yeah, so I will ask students what they prefer. I'm not sure, but I think they can raise hands or they can at least type that if it is too fast. Yeah. Or if they cannot understand, or I'm not sure, because sometimes I get too fast. Because point हमारा ये है कि इस time point हमारा ये है कि समझ आए clearly समझ आए. So अगर हम English में blah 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 blah, we are speaking too fast, then and you are not able to understand, then there is no meaning of this presentation. Like yes. We are just like, you know. So I would like to ask from students के what you prefer. So should we mix, like हमें English और Urdu mix करके बताएं, क्योंकि ये points बहुत important हैं. I think ये बता दें कि if I'm going too fast, if or if they are not yeah. able to like understand or grasp things because I'm going too fast or too quick, because then I will lower my pace and yeah. I will try to explain it slow. Because I know these points are very very important. Is there any comment now or? Is it okay for everyone? I would really like to get at least one comment. Yeah, please comment करें कि मतलब हम बहुत ज़्यादा English में fast तो नहीं बोल रहे, और आप क्या prefer करेंगे कि हम English Urdu mix करके especially motivation letter SOP वगैरह के बारे में बताएं, ताकि आप लोगों को बहुत ज़्यादा clear हो सकें चीज़ें. Because target हमारा यही है कि चीज़ें. Is someone there listening? और मुझे लगता है सब सो रहे हैं. 1-8 जाओ. नामों से I can recognize many people because many. I don't see. I think the. So I guess there is a question from a student, Yunus Osman. I am unmuting him, so he can ask question from you guys. Okay. Yes, perfect. But there is no chat. Yunus Osman, you can ask question now.
Also, until he asks a question, students are messaging me, especially on Teams as well, that ma'am, please give lecture in Urdu and English mix. Some are saying that. Yeah, therefore, इसलिए मैंने कहा था कि मुझे पता कि हम बहुत तेज बोलना शुरू कर देते हैं. So it's better क्योंकि target हमारा यही है कि हम बच्चों को समझा सकें. और सर यहाँ पे चैट की ऑप्शन नहीं है टीम्स में, यहाँ पे चैट की ऑप्शन नहीं आ रही, सो हम पर्सनली खुद ज्यादा इंटरेक्ट कर सके उनसे चैट पे. I guess like they have the chat option. क्या ऑप्शन है? Because मेरे साइड पे नहीं आ रही. I don't know, but like we can see the chat option, and I guess students can also type in questions because I am getting the questions from them. Okay, then I think it's perfect. Maybe first we can collect all the questions and maybe at the end we can answer it, right? But I think it's better if we, you know, mix the English Urdu. Yeah, for that I agree. Yeah, so some students are only saying that only Urdu will be better. So you can get an idea. Understanding है. तो आप उर्दू मिक्स करके बट उर्दू मोस्टली उर्दू में ही डील करें ताकि जो समझने का लेवल है ना हमारा ज्यादा हो सके. ठीक हो गया. सर वैसे मैं पर्सनली भी प्रेफर करता हूँ, लेकिन मुझे लगा शायद ये ऑफिशियल थिंग है तो मे बी इट्स नॉट अ गुड आइडिया, तो इसलिए मैंने जो है वो स्टार्ट इंग्लिश से किया, वरना मेरा खुद इरादा था कि उर्दू से ही स्टार्ट करेंगे. लेकिन चले अब इसको यहाँ से कंटिन्यू करते हैं. हैबिट भी हो जाती है, लाइक इट्स डिफिकल्ट टू स्पीक उर्दू. आप उर्दू के अलावा पंजाबी के और स्लैंग वर्ड्स भी यूज कर सकते हैं समझाने के लिए. नहीं वो मेरे ख्याल से थोड़ा सा ज्यादा हो जाएगा क्योंकि आई थिंक ये मीटिंग रिकॉर्ड भी हो रही है. खराब हो गई तो चले ठीक हो गए. चले अब इसको मैं दोबारा एक दफा ओवरव्यू कर देता हूँ कि मोटिवेशन लेटर जो है और सीवी, ये दो चीजें हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एप्लीकेशन के लिए किसी भी स्कॉलरशिप में, नॉट फॉर एरास्मस मंडस, हर स्कॉलरशिप के लिए. और उसके लिए जो सबसे इम्पोर्टेंट थिंग है वो मैं जो भी बता रहा था कि ये वो आपके बारे में जानना चाहते हैं, वो कोई इंग्लिश लिटरेचर या कोई ऐसी चीज नहीं पढ़ रहे कि आप उसमें भारी भारी इंग्लिश के जो लफ्ज़ हैं वो लिख दें और अच्छी अच्छी लाइंस कहीं से उठा लें कॉपी पेस्ट करके और आप समझे कि ये मैंने परफेक्ट उनके इंग्लिश लिख दी है तो आप तो मेरा एडमिशन हो गए होगा. ऐसा कुछ नहीं है. वो ये देख रहे हैं कि आपकी प्रोफाइल में क्या इंटरेस्टिंग है, तो उसमें आपने हाईलाइट करने हैं अपनी प्रोफाइल की इंटरेस्टिंग थिंग्स. आप शुरू कहाँ से करते हो? अपने इंट्रोडक्शन से ब्रीफ, उसके बाद पैराग्राफ है उसमें आपने लिंक करना होता है अपने एकेडमिक्स को प्रोग्राम के साथ कि आपको इन एकेडमिक्स कोर्सेज ने जो भी अभी आपने पढ़ा है उसने कैसे मोटिवेट किया आपको इस प्रोग्राम के लिए, इस चीज को आपने लिंक करना है. और उसके लिए आप अभी जैसे मैंने बताया कि लेट्स अगर आपने 50 कोर्सेज पढ़े हैं बैचलर्स में तो जाहिर उसमें से कोई 3-4 आप सेलेक्ट कर लेंगे ये मोस्ट रेलेवेंट है किसी एक प्रोग्राम के लिए. अगर आप दूसरे प्रोग्राम में जा रहे हैं तो मे बी आप कोई और 2-3 प्रोग्राम सेलेक्ट करें और उसके लिहाज से फिर लेटर ऑफ मोटिवेशन लिखें. इसलिए मैंने कहा था कि ये चेंज होगा, हर प्रोग्राम के लिए लेटर ऑफ मोटिवेशन डिफरेंट लिखना आपने, क्योंकि उन्हें पता चलेगा कि आप सीरियस हैं और आपने इस प्रोग्राम के लिए लिखा है. क्योंकि अगर उन्हें जरा सा भी आइडिया हो गया कि आपने एक लिखा है जेनेरिक है और आप ये सब जगह भेज रहे हैं तो आपका वहीं पे जो है ना वो आप कह रहे 50% मार्क्स वहीं पे आपके चले गए. तो पर्सनल हो और उस पर्टिकुलर प्रोग्राम के लिए हो और एकेडमिक्स कवर हो. उसके बाद नेक्स्ट पैराग्राफ में ट्राई करें कि आपका जो रिसर्च एक्सपीरियंस है कोई आपने प्रोजेक्ट किया हुआ है लैब में किया है कोई काम किया है जो उससे रेलेवेंट है वो बता दें. उसके बाद जो इंटर्नशिप अगर आपने की है आपको लगता है कि ये लिंक करेंगे इस प्रोग्राम के साथ तो उसको थोड़ा सा लिंक कर दें कि इसने मुझे मोटिवेट किया फर्दर इस प्रोग्राम के लिए. और जो चीज़ इंपॉर्टेंट होती है कि आपकी क्या एक्सपेक्टेशंस हैं, आप ये प्रोग्राम करने के बाद क्या करना चाह रहे हो, आपको ये यूरोप ही क्यों आना चाह रहे हो, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि वो ये इससे आपको देखना चाह रहे हैं कि आपको थोड़ा सा कल्चर का आइडिया है या आप जिस तरह के हैं कम्युनिकेशन स्किल्स और कल्चरल स्किल्स ये चीज़ें आप लर्न करना चाह रहे हैं कि नहीं, तो ये चीज़ मेंशन करनी है. लेट्स से आपको एक यूनिवर्सिटी पिक कर लें या 2 यूनिवर्सिटी जो उस प्रोग्राम को ऑफर कर रहे हैं और ट्राई करें कि कोऑर्डिनेटिंग यूनिवर्सिटी, क्योंकि कोऑर्डिनेटिंग यूनिवर्सिटी उसमें लिखा होती है प्रोग्राम में, आप उसको एक्सप्लेन करेंगे तो कोऑर्डिनेटिंग यूनिवर्सिटी में हर बच्चे ने जाके एक सेमेस्टर पढ़ना होता है तो अगर आप उसको पिक करते हैं तो इसका मतलब है कि आपने वहां तो जाना ही, आप उसको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दें कि आपको ये उस यूनिवर्सिटी में क्या चीज़ इंटरेस्टिंग है, उस कंट्री में क्या चीज़ इंटरेस्टिंग है, यूरोप में क्या इंटरेस्ट है आपको, तो ये चीज़ जरूर मेंशन करें. और उसके बाद एंड पे ये जरूर मेंशन करें कि मास्टर्स के बाद आप करना क्या चाह रहे हो, रिसर्च में आना चाह रहे हो, पाकिस्तान वापस आना चाह रहे हो, इस फील्ड में सर्व करना चाह रहे हो, पीएचडी करना चाह रहे हो, करना क्या चाह रहे हो, कि ये आपको जो प्रोग्राम है वो किस तरह हेल्प आउट करेगा आपके फ्यूचर जो भी आपके गोल्स हैं एम्स हैं. तो ये सीक्वेंस है
ये तो फिर इसको जहन में रख ले, नोट डाउन कर ले, अपना इंट्रो, ब्रीफ इंट्रो, एकेडमिक्स, रिसर्च या इंटर्नशिप एक्सपीरियंस, फिर उसके बाद व्हाई दिस प्रोग्राम, व्हाई यूरोप, व्हाई दिस यूनिवर्सिटी, एवरीथिंग, एंड देन एट द एंड कि आपके मेन गोल्स और ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं जो आप मास्टर्स के बाद अचीव करना चाह रहे हैं, और उसमें ये जो प्रोग्राम है आपको कैसे हेल्प आउट करेगा, ये काइंड ऑफ सीक्वेंस है। अब इसमें ये आपको मैंने मेन एरिया बता दिया, इसमें आपने अपनी पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन वो फिल आउट करनी है। जब आप फिल आउट करोगे तो आपको लगेगा कि सबका सेम होगा, लेकिन ऐसा होगा नहीं, क्योंकि हर एक की अपनी अप्रोच है राइटिंग की और हर एक की अपनी प्रोफाइल है। लेकिन अगर आप कॉपी पेस्ट करोगे तो फिर ये 99% चांसेस हैं कि दो लेटर ऑफ मोटिवेशन सेम हो जाएंगे, आप जस्ट क्या करोगे उसके सब्जेक्ट की जगह प्योर सब्जेक्ट लिख दोगे, तो इससे कुछ चेंज नहीं होने वाला। इसीलिए जो लास्ट में मैंने लिखा है बी अवेयर ऑफ प्लेजरिज्म, अगर आप कॉपी पेस्ट करते हैं क्योंकि उनके पास जाहिर है एप्लीकेशन सारी गई होती है, तो अगर उनको जरा सा भी कहीं से शक हो गया कि आपने कॉपी पेस्ट किया है तो ये तो बिग क्रॉस है, उन्होंने वहीं पे आपकी जो एप्लीकेशन है उठा के साइड पर रख देनी है। कि अगर आप एक पेज का लेटर ऑफ मोटिवेशन खुद से नहीं लिख सकते तो आप आगे प्रोग्राम क्या करेंगे, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये जो सारे पॉइंट्स मैंने बताए हैं ये आप कह लें कि ये हर स्कॉलरशिप के लिए वैलिड है, क्योंकि लेटर ऑफ मोटिवेशन हर स्कॉलरशिप के लिए चाहिए। तो अगर आप ये अच्छा लिख लेते हैं और अगर आप किसी और स्कॉलरशिप में अप्लाई करते हैं तो आपको चेंज करना पड़ेगा, लेकिन ये भी बहुत सारा चेंज ना करना पड़ेगा, आपका मेन वही रहेगा। आप थोड़ा सा प्रोग्राम का नेम चेंज करेंगे, कोर्सेज चेंज करेंगे, उसको थोड़ा सा लिंक करेंगे और आपका नया लेटर ऑफ मोटिवेशन रेडी हो जाएगा। लेकिन वो मिस्टेक नहीं करनी जो मैडम ने भी बताई है कि एक ही लेटर ऑफ मोटिवेशन सारे प्रोग्राम्स में साइन करना, ये नहीं होना चाहिए। और ये भी है कि एक ही मतलब कि सिर्फ आप ये देखें जो यूनिवर्सिटीज के नाम चेंज करते हैं या कुछ ऐसा चेंज करते हैं, बट पॉइंट ये है कि फॉर एग्जांपल जैसे एग्जांपल के आप एक्सप्लेन करूंगी, ओके, जैसे फॉर एग्जांपल एक फॉर एग्जांपल लाइक एक आप मुझे क्यों आई थिंक समवन तो नैनो मटेरियल का आप एक मोटिवेशन लेटर बनाते हैं या एसओपी आप कह सकते हैं, आप एसओपी बनाते हैं जिसमें आप सारे इंटरेस्ट नैनो मटेरियल से रिलेटेड लिखते हैं कि आपका नैनो मटेरियल्स में क्या इंटरेस्ट है, आप ये क्यों करना चाहते हैं या रिसर्च पॉइंट ऑफ व्यू से, या आपका बैकग्राउंड नैनो मटेरियल में क्या है, या आपने कोई ऐसा रिसर्च आर्टिकल पढ़ा जो आपको बहुत मोटिवेट किया, या आपने कोई ऐसा प्रोजेक्ट किया, या आपके सब्जेक्ट में कोई ऐसा टॉपिक था जिससे आपकी मोटिवेशन बहुत इंक्रीज हुई कि आप इसको आगे परस्यू कर सके, और आप ये सब एक मोटिवेशन लेटर में लिख देते हैं या एसओपी में लिख देते हैं। देन आप सेकंड प्रोग्राम जो है वो अप्लाई करते हैं एनर्जी से रिलेटेड, जैसे आप एडवांस एनर्जी मटेरियल्स है, अब अगर आप वही मोटिवेशन लेटर एनर्जी में डाल देते हैं और आप एनर्जी प्रोग्राम के लिए वही मोटिवेशन लेटर जो है वो सबमिट कर देते हैं, उसमें वो जमीन आसमान का फर्क है, बिकॉज देन आपने एनर्जी रिलेटेड के आपने एनर्जी रिलेटेड से क्या पढ़ा, उसमें फ्यूल सेल्स या जो भी आपका इंटरेस्ट था, या आपने कोई प्रोजेक्ट, आई नो डॉक्टर दाविश जो है वो इससे रिलेटेड काम भी करवा रहे हैं, so, आपने उससे रिलेटेड लिखना है, आप एक ही चीज को दो तीन जगह पर सबमिट नहीं कर सकते, ये बहुत बड़ा फ्लो है और इससे जो है वो आपकी एप्लीकेशन बहुत ज्यादा वीक हो सकती है। सो क्योंकि मैंने ये पास्ट में देखा है बच्चे ये गलतियां करते हैं, सो हर प्रोग्राम के लिए अलग बनाए और अपने इंटरेस्ट भी उसी प्रोग्राम से रेलेवेंट लिखे। हाँ जी, और आई थिंक मैंने आई थिंक जो यहाँ पे ऑलरेडी चीज़ें लिखी हुई हैं मैंने आई थिंक मैंने उसको ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दिया है, आपने आई थिंक रीड आउट भी कर लिया होगा, ये मोर लेस वही चीज़ें हैं। तो बेसिक आइडिया ये है, वो बेसिकली इस लेटर ऑफ मोटिवेशन से ये आंसर फाइंड करना चाह रहे हैं कि वो आपको क्यों चूज करें या आपको सेलेक्ट क्यों करें और आप क्यों अप्लाई करें। ये दो क्वेश्चन का अगर आप आंसर अपने मोटिवेशन लेटर से कर देते हैं तो इसका मतलब है कि आपका मोटिवेशन लेटर अच्छा लिखा हुआ है, तो उनको ये दोनों आंसर मिल गए, ठीक हो गया। तो ये बस माइंड में रखना है कि एज अ थर्ड एज अ न्यूट्रल पर्सन अगर आप अपना मोटिवेशन अगर खुद पढ़ें तो आपको ये दो आंसर मिल रहे हैं कि आपने क्यों अप्लाई किया इस प्रोग्राम में, पर्टिकुलरली इस प्रोग्राम में क्यों, यूरोप में क्यों, इस यूनिवर्सिटी में क्यों, और आप वो आपको ही क्यों सिलेक्ट करें, ऐसी क्या चीज है इस मोटिवेशन लेटर में जो उनको फोर्स करे कि वो आपको सिलेक्ट करें। ये अगर आपको लगता है कि आपने हाईलाइट क्लियरली कर दिया तो आपका जो मोटिवेशन लेटर वो बेस्ट है। अगर आपको लगता है कि आपको खुद समझ नहीं आ रहा कि ये आपने क्यों इसमें अप्लाई कर दिया है या आपको वो क्यों सेलेक्ट करें, तो इसका मतलब है कि कई ऐसी चीजें जो आप मिस कर रहे हैं, तो उसको एक बार दोबारा गो थ्रू करें।
एक और गलती मैं मेंशन करना चाहूंगी, लाइफ मैंने काफी ऐसे एसओपी एलओएम पढ़े हैं जिसमें बच्चे लिखते हैं अपने आप को सेल्फ पिटी यू नो शो नहीं करना. जैसे फॉर एग्जांपल यूजुअली लिखते हैं कि हम ऐसे बैकग्राउंड से हैं या हम उस एरिया से हैं जहां पे फॉर एग्जांपल लड़कियों को ये ज्यादा चीज आती है कि मोटिवेशन लेटर में तो फिर भी स्टूडेंट्स नहीं लिखते हैं, इतना बार-बार लिख भी देते हैं, लिख देते हैं, मैंने बहुत पढ़ा लिख भी देते हैं. जैसे लड़कियां फॉर एग्जांपल कहती हैं कि हमें इतनी इजाजत नहीं मिलती थी या वो, तो हमें मतलब कि इस तरह सेल्फ पिटी शो नहीं करना अपने आप को. आपने अपने आप को इतना अपनी पर्सनैलिटी या अपने रिसर्च स्किल्स, नॉट ओनली रिसर्च स्किल्स बट आपकी अपनी पर्सनैलिटी, आपके पास स्किल्स क्या है वो शो करना, नॉट कि आप किस आपका एरिया क्या है या हम बहुत इस तरह के एरिया से आए हैं इसलिए हमने वहां पे कुछ चेंज करना है. इट्स गुड बट ये आप कुछ बच्चे होते हैं वो सेकंड पैराग्राफ में ऐसी स्टोरीज डालते हैं. इसमें एक चीज मैं यहां पे हाईलाइट, दो चीजें एक्चुअली मुझे ध्यान में आ रही हैं अभी डिस्कशन करने से. पहली चीज तो ये है कि जो सेल्फ पिटी का मसला है ये असल में यहां पे आता है जब स्टूडेंट्स क्लियरली लिखते हैं कि जो हमारे कंट्री में है वो एजुकेशन का लेवल इतना अच्छा नहीं है, हमारे कंट्री में जो है या जो हमारी यूनिवर्सिटी में लैब्स अच्छी नहीं है, हमारी यूनिवर्सिटी में जो एकेडमिक्स का लेवल अच्छा नहीं है, वो बेसिकली वो अपनी प्रोफाइल को डिग्रेड कर रहे होते हैं क्योंकि आप खुद उस यूनिवर्सिटी से बिलोंग करते हैं. तो अगर वो आपकी इस चीज को एक्सेप्ट कर लें तो इससे वो ये चीजें वो करेंगे कंक्लूड कि इसका मतलब है कि अगर आपके लैब्स नहीं है, रिसर्च अच्छी नहीं है, एकेडमिक्स अच्छी नहीं है तो फिर तो आपके पास जो नॉलेज है वो भी कोई इतना खास नहीं होगा. तो बेसिकली सेल्फ पिटी करते करते आप अपनी प्रोफाइल खुद ही खराब कर रहे होते हैं. तो ये नहीं करना, आप अपने सिर्फ पॉजिटिव पॉइंट्स दिखाएं और जो आपका मेन गोल्स ऑब्जेक्टिव्स है उसमें आप पॉजिटिवली कर सकते हैं कि आपका पॉजिटिव कंट्रीब्यूशन क्या होगा. ये बताने की जरूरत नहीं है कि बहुत नेगेटिव चीजें चल रही है इसीलिए मैं जाके मैं तो रेवोल्यूशन ले आऊंगा. उसको थोड़ा क्रिटिकली करके पॉजिटिवली चीजों को शो करना है, बहुत ज्यादा नेगेटिव नहीं होगा इसमें. और दूसरी चीज जो मैं स्किप कर गया, जो मैंने आपको सीक्वेंस बताया था उसमें पहली चीज इंट्रोडक्शन था, फिर आपकी एकेडमिक्स थी, फिर रिसर्च या इंटर्नशिप थी, और चौथा जो मैं भूल गया वो था एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज. आपकी जो स्किल्स हैं, कम्युनिकेशन स्किल्स हैं, लीडरशिप स्किल्स हैं, लैंग्वेज स्किल्स हैं, इसके लिए आपने पैराग्राफ जरूर लिखना जिसमें आपने आपने जो यूनिवर्सिटी में क्योंकि आपका एक्सपोजर होता है कि आप डिफरेंट सोसाइटीज में होते हैं डिफरेंट पोजीशंस पे, उसमें आपने को टीम लीड की है, आपने प्रोजेक्ट लीड किया है, डिफरेंट काइंड ऑफ कंटेंट राइटिंग किया, कुछ भी किया है. उसके अलावा अगर आपने कोई जो कॉम्पिटिशन हुआ उसमें पार्टिसिपेट किया, उसमें आपने विन किया है, तो ये चीजें लाजमी मैंशन करनी है क्योंकि इस स्कॉलरशिप के लिए वो सिर्फ CGPA नहीं देखते, वो देखते हैं कि CGPA कैसा है, कोई रिसर्च एक्सपीरियंस कैसा है, एक्स्ट्रा करिकुलर जो एक्टिविटीज है वो की है, कोई स्किल्स हैं, सॉफ्ट स्किल्स हैं, उसके अलावा आपका मोटिवेशन क्या है. तो ये कंप्लीट, जैसे ये स्कॉलरशिप कंप्लीट पैकेज है तो वो आपके अंदर भी थोड़ा कंप्लीट पैकेज ढूंढने की कोशिश करते हैं. तो सिर्फ एकेडमिक्स काफी नहीं है, एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज जो ये चीजें लाजमी मैंशन करनी है. कोई आपने ऑनलाइन कोर्स किया वो मैंशन कर दें, जो भी आपको लगता है कि ये आपकी प्रोफाइल में प्लस पॉइंट है वो आपने वो जो फोर्थ पैराग्राफ है उसमें आप हाईलाइट कर सकते हैं और ये बहुत प्लस पॉइंट होते हैं. दो चीजें हैं जो मैं हाईलाइट करना चाहूंगा कि एक तो जब भी आप रेफरेंस लेटर लें तो एक चीज उन टीचर्स से लें जिन्होंने आपको पढ़ाया हो या जो एटलीस्ट आपको थोड़ा बहुत जानते हो कि आपका स्किल्स और करेक्टर और क्या पर्सनली आप कैसे हैं और एकेडमिक्स में आप कैसे हैं, पहली चीज ये. दूसरी चीज ऐसे टीचर से लें जिसको अगर आप गूगल पे सर्च करना चाहें या वो सर्च करना चाहें कि ये बंदा है, अगर इसको हमने कॉन्टेक्ट करना है, इसका बैकग्राउंड क्या है, रिसर्च प्रोफाइल क्या है, तो वो ईजिली उसको फाइंड कर सकें. तो ये दो चीजें माइंड में रखनी है. और जो तीसरी चीज है जो दूसरे पैराग्राफ में लिखी हुई है कि रिकमेंडेशन लेटर्स की बेसिकली दो ऑप्शंस होती हैं डिफरेंट प्रोग्राम्स में. ये जब आप अप्लाई करोगे तो आपको पता चल जाएगा कि उस प्रोग्राम की क्या रिक्वायरमेंट है. या तो वो आपसे कहते हैं कि आप रिकमेंडेशन लेटर हार्ड फॉर्म में अपने टीचर से ले लें साइन करवा के, उसको स्कैन करें और अपनी जब आप अप्लाई करें ऑनलाइन तो डॉक्यूमेंट्स के साथ वो रिकमेंडेशन लेटर भी अपलोड कर दें, एक ये ऑप्शन है. दूसरी ऑप्शन ये, वो ये कहते हैं कि आप सिर्फ ईमेल आईडी दे दें, तो आप ईमेल आईडी जिस टीचर से भी आपने, लेकिन इस केस में अगर वो आपके ईमेल आईडी मांगते हैं रिकमेंडेशन लेटर इनसे लेना है, उनसे आप पहले कॉन्टेक्ट करें, उस प्रोफेसर से या टीचर से बात करें कि मैं आपको जो है वो रेफर करने लगा हूँ या करने लगी हूँ, तो आपके पास कोई ईमेल आएगी तो आपने जो है वो काइंडली उसको रिस्पॉन्ड करना है या जो भी फॉर्म होगा वो फिल कर देना विद इन द टाइम. ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ये प्रोग्राम की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है, ये टीचर की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है.
तो अगर आप ईमेल आईडी लिख रहे हैं तो पीटीपी माइंड कि आपने टीचर को रिमाइंड करवाना है, पहले उससे परमिशन लेनी है कि आप ईमेल आईडी लिखने लगे। ऐसे नहीं लिखते हैं कि किसी भी टीचर से बात की नहीं और जाके किसी भी टीचर का जो है ईमेल आईडी एप्लीकेशन फॉर्म में लिख दिया, बाद में जब उसको ईमेल आया तो वो कहते हैं मैंने तो आपको पढ़ाया ही नहीं। तो ये मेक श्योर कर लें कि टीचर को पहले परमिशन ले लें कि आप ईमेल आईडी लिखने लगे और फिर उनको बता दें कि आपने एप्लीकेशन सबमिट कर दी है, उनको ईमेल आई होगी तो वो फिर आपका जो भी ऑनलाइन फॉर्म वो सेंड करते हैं वो टीचर फिल आउट कर देगा, तो वो डायरेक्टली टीचर की तरफ से रिकमेंडेशन लेटर चला जाता है। तो ये दो ऑप्शन हैं, आइदर कि आप हार्ड फॉर्म में लेके स्कैन करके अपलोड करें या आप सिर्फ ईमेल आईडी प्रोवाइड कर दें, वो उनसे डायरेक्ट कॉन्टेक्ट करेंगे, वो उनको ईमेल सेंड करते हैं। बहुत कम प्रोग्राम्स हैं जो ऐसे करते हैं, लाइक आई नो फंक्शनल मटेरियल्स जो हमारे टाइम में था वो मुझे याद है कि वो टीचर से डायरेक्ट अपलोड, लेकिन अब मुझे लगता है मुझे जहां तक याद है अब इन्होंने काफी ज्यादा कर दिया। I guess functional materials I think अभी भी है, functional materials नहीं है अब, नहीं है मेरे ख्याल से वो खत्म हो गया, advanced materials है MS fame खत्म हो गया, I guess fame खत्म हो गया, क्योंकि fame मैं ढूंढ रहा था कल तो मुझे fame नहीं मिला था, वो advanced materials का ही प्रोग्राम था, लेकिन मैंने बताया कि हर 5 साल के बाद यूरोपियन यूनियन जो है प्रोग्राम को ओवरव्यू करता है कि ये प्रोग्राम सही जा रहा है, इसके आउटकम क्या है, बेनिफिट्स क्या है, अगर उनको लगता है कि ये प्रोग्राम अच्छा नहीं है या ये फर्दर प्रोग्रेस नहीं कर रहा या इस फील्ड में आगे फर्दर रिसर्च नहीं है, उनको लगता है कि बस ये स्टॉप हो गई है तो वो क्या कहते हैं उसकी फंडिंग खत्म कर देते हैं, तो वो प्रोग्राम जो है वो फिर फर्दर ऑफर नहीं होता। इसलिए मैंने आपको कहा है कि जब आपने ये वेबसाइट ओपन करनी है तो आपने स्टूडेंट इनटेक जो है वो 2022 करना है, ताकि जो नेक्स्ट ईयर ऑफर हो रहे हैं प्रोग्राम सिर्फ वही लिस्ट में है, ताकि आप उस लिस्ट में से फिर फर्दर 3 प्रोग्राम सेलेक्ट करें। Sometimes ये भी होता है कि उसकी रिसर्च और सब कुछ इन फ्यूचर होती है बट वो एक न्यू प्रोग्राम्स एक्सप्लोर करना चाहते हैं इसलिए वो पिछले प्रोग्राम्स जो है वो बंद कर देते हैं। ठीक हो गया। अब उसके बाद ये IELTS और TOEFL का तो मैंने आई थिंक ऑलरेडी आपको बता दिया, थोड़ा सा हिंट दे दिया कि IELTS और TOEFL जो है वो ट्राई करें कि अटेम्प्ट करें, क्योंकि इससे जाहिर अगर अच्छा बैंड आ जाएगा या अच्छा स्कोर आ जाएगा TOEFL में तो आपकी प्रोफाइल इंप्रूव हो जाएगी, लेकिन अगर आपको लगता है कि आपके पास या तो डेडलाइन आ गई है प्रोग्राम की आप इतनी जल्दी अटेंड नहीं कर सकते और उसमें अगर ऑप्शन है कि आप बाद में सबमिट कर देना सर्टिफिकेट तो ये तो बेस्ट है, आप अभी अप्लाई कर दें, जब तक उन्होंने डेडलाइन दिया तब तक आइस दे दें और तब तक उनको सर्टिफिकेट दे दें, लेकिन अगर ये ऑप्शन ही नहीं है तो फिर लास्ट ऑप्शन यही है कि यूनिवर्सिटी में आई थिंक इंग्लिश लैंग्वेज सर्टिफिकेट आपको यूनिवर्सिटी इशू कर देती है, उसमें सिर्फ ये मेंशन होता है कि आपका जो लैंग्वेज ऑफ इंस्ट्रक्शन है यूनिवर्सिटी में वो इंग्लिश है, तो उससे यह है कि आप अप्लाई कर सकते हैं। उससे ये होता है कि अगर लेट्स से वो आपको शॉर्टलिस्ट करते हैं स्कॉलरशिप के लिए तो वो इंटरव्यू रखते हैं, तो इंटरव्यू में वो जज कर लेते हैं कि आपकी जो कम्युनिकेशन स्किल्स हैं जो लैंग्वेज स्किल्स हैं वो एनएफ हैं, लेकिन अगर आपके एनएफ उस टाइम पे अगर उनको लगा कि एनएफ नहीं है तो वो उस टाइम रिजेक्ट भी कर सकते हैं, लेकिन आई थिंक इतना स्टूडेंट्स का होता है कि वो एटलीस्ट कम्युनिकेट कर लेते हैं रिटन में भी और स्पीकिंग में भी, तो आई थिंक इतना इशू नहीं होगा, लेकिन अगर आप कर लेते हैं आइस तो वो बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है। और यूजुअली इसमें दो चीजें हैं कि एक वो इंटरव्यूज होते हैं आपके, उसके बाद जब इंटरव्यू होते हैं तो इंटरव्यू में भी आपको जज कर लेते हैं कि आपके स्किल्स क्या हैं, आप बोल सकते हैं नहीं, और दूसरी बात ये भी है कि आपने अपने प्रोफाइल को कैसे बैलेंस करना है। फॉर एग्जाम्पल मैंने जब IELTS के लिए अप्लाई किया था, मैंने आई थिंक आपने भी IELTS नहीं दिया था, मैंने भी IELTS नहीं दिया था, सर ने भी IELTS नहीं दिया था, आपको नहीं चाहिए क्योंकि अगर कंपटीशन में जो बच्चा जिसने अप्लाई किया है उसका लेट्स से किसी और यूनिवर्सिटी से 3.95 है तो उसका सीजीपीए आपसे भी ज्यादा हो गया, अब ये मैटर नहीं करता कि आप टॉपर है या क्या है, लेकिन अगर उसके पास आईएलटीएस है लेट्स से 3.9 की सीजीपीए, सेम सीजीपीए आपके पास आईएलटीएस नहीं है उसके पास आईएलटीएस है तो उसके पास एज है तो वो उसको प्रेफर करेंगे, तो ये ऑलवेज डिपेंड कि आप किस प्रोग्राम में अप्लाई कर रहे हैं और उसमें कंपटीशन कितना है, क्योंकि उसमें फिर आप कंपैरिजन में आ रहे हैं कि बाकी लोगों की क्या प्रोफाइल है। तो ये हमेशा बेनिफिशियल ही है कि आप IELTS और TOEFL कर लें, रादर आप टॉपर हैं या आप लोअर हैं, सच में ये करना बहुत ही कर रहा हूं। आप लोगों की आवाज बहुत कम हो गई है, मुझे ऑडिबल नहीं है, आई डोंट नो कि सर सुहेब को रिस्पांस देंगे, आपकी आवाज बहुत कम हो गई। आई थिंक ऑडिबल है मेरे लिए तो ठीक है, मे बी ये एरिया टू एरिया वेरी कर रहा है। चलें ठीक हो गया, ओके हां प्लीज गो।
ठीक हो गया, ये चीज हो गई। उसके बाद आई थिंक अनदर इम्पॉर्टेंट थिंग आफ्टर मोटिवेशन लेटर सीवी। अब इसमें जो यूरोपियन प्रोग्राम्स के लिए यूजुअली ये लाजमी नहीं होता, कंपलसरी नहीं है, लेकिन प्रेफरेबल है कि बेसिकली एक यूरोपास सीवी का टेम्पलेट होता है कि अगर आप गूगल पे जाकर लिखेंगे यूरोपास सीवी टेम्पलेट तो पहले आई थिंक ये वर्ड में अवेलेबल होता था, तो आप वर्ड में डाउनलोड कर लेते थे और उसको एडिट कर लेते थे। आपकी ये एक फॉर्मेट बना होता है, उसमें सारी फील्ड्स जो उन्होंने डिफाइन की होती है आप जस्ट अपनी इन्फॉर्मेशन पुट करते हो। लेकिन अब आई थिंक मुझे कोई बता रहा था कि वो अब ऑनलाइन अवेलेबल है, कि ऑनलाइन अब वो एक सारी चीजें अवेलेबल है एप्लीकेशन फॉर्म की तरह, तो आप सारी अपनी इन्फॉर्मेशन फिल करते हो तो आपकी सीवी डाउनलोड हो जाती है एज अ पीडीएफ। और जो भी ऑप्शन अवेलेबल है आप इस पर जा सकते हैं और ये बहुत ईजी है और एक पर्टिकुलर फॉर्मेट में वो अरेंज करके आपको दे देगा। लेकिन अगर कोई चीज बात हो ऐसी होती है कि वो फील्ड्स जो आप लेट्स से डालना चाह रहे हैं सीवी में वो ऑटोमेटिक जो ऑनलाइन फॉर्म्स में होती नहीं है, तो फिर आई थिंक इट्स प्रेफरेबल कि आप वर्ड में उसको ढूंढ के डाउनलोड कर लो और उसको एडिट कर लो जो भी आप अपनी प्रोफाइल के लिहाज से उसमें एडिट करना चाह रहे हो। तो ये दोनों ऑप्शंस हैं जो आप प्रेफर करो। उसके बाद इसमें जो कुछ चीजें यहाँ पे मैंने लिखी हुई हैं कि इसमें आप प्रोजेक्ट्स की डिस्क्रिप्शन लिख सकते हो। लेट्स से आई थिंक मोस्ट इंपॉर्टेंटली लेट्स से जो आपने फाइनली प्रोजेक्ट किया है अगर वो बहुत ज्यादा रेलिवेंट है, अगर आई एम फोकसिंग के अगर तो वो टोटली डिफरेंट है तो मे भी वो इतना ज्यादा आपको एज नहीं देगा, तो उसको बहुत ज्यादा एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं। आप मेंशन कर सकते हो, नेम मेंशन कर दो एक लाइन में, उसका टीजर दे दो कि क्या किया आपने। लेकिन अगर आपको लगता है कि ये बहुत रेलेवेंट है और ये आपके प्रोफाइल को बहुत इनहेंस करेगा तो आप 2-3 lines, 4 lines में उसको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दो कि आपने क्या किया है, क्या मेन आइडिया था, कोई नॉवल चीज आप अटेम्प्ट करना चाह रहे थे या किसी चीज को इम्प्रूव करना चाह रहे थे, कौन सी टेक्निक्स यूज की है, किस मेथड से कोई चीज प्रिपेयर की है, थोड़ा सा हाईलाइट और रिजल्ट मेन क्या है, कोई चीज इंप्रूव हुई नहीं हुई क्या पता चला उससे आपको, कोई भी आपने फाइनली प्रोजेक्ट किया, जो भी प्रोजेक्ट किया मे बी शॉर्ट टर्म प्रोजेक्ट किया, क्योंकि अभी आके फाइनली प्रोजेक्ट अभी आपने शुरू करना है, अभी आप करना शुरू कर दिया है, लेकिन अभी तो जाहिर है आपको इतनी इन्फॉर्मेशन नहीं होगी, लेकिन एटलीस्ट जो भी प्रोजेक्ट आप लिखना चाह रहे हो यहाँ पे आप ब्रीफली या मोर एलाबोरेटिव लिख सकते हो। किसी बार इंटर्नशिप का एक्सपीरियंस लिख सकते हो, ये भी डिपेंड करता है कहाँ पे की इंटर्नशिप आपने, रेलेवेंट है कितनी रेलेवेंट है उसको आप कितना एक्सप्लेन कर सकते हो। उसके बाद जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग जो मैंने मेरे हर स्टूडेंट को बताई हर दफा सीवी लिखने में कि जब आप स्किल्स लिखते हो ना, क्योंकि पाकिस्तान में आपको कहीं ना कहीं से सीवी मिलेगी और सब देखेंगे कि क्या सीवी है, उसमें सब बच्चों ने लिखा होता है कम्युनिकेशन स्किल्स, ये स्किल्स, वो स्किल्स, सारी स्किल्स लिख के बस स्किल्स के नाम लिख देते हैं कि मेरे में ये भी है, ये भी, ये भी है। स्किल्स के नाम लिखने से कुछ नहीं होगा। स्किल्स के नाम आपकी क्लास में अगर 50 बच्चे हैं वो 50 बच्चे लिख सकते हैं, लेकिन उनको नहीं पता चलेगा कि ये वाकई स्किल आपने है या नहीं है, तो वो आपने कैसे प्रूव करनी है। कोई भी स्किल लिखें उसके साथ एग्जांपल दें कि वो स्किल आपने कहाँ से सीखी है। जैसे लीडरशिप स्किल है तो आप उसको जस्टिफाई करें कि आप क्लास के सीनियर थे 4 साल तो आपको लीड करना आता है क्लास को, या आपने प्रोजेक्ट लीड किया हो तो उसको एग्जांपल से प्रूव करें कि ये स्किल आपने यहाँ से आई है, कि वो फिर उनको पता होगा कि अच्छा सीनियर है तो सारे बच्चे सीनियर नहीं हो सकते, तो इस बच्चे में ये वाकई स्किल है। इसी तरह कोई भी आप लिखते हैं इनिशिएटिव स्किल्स लिखते हैं, कम्युनिकेशन स्किल्स लिखते हैं, तो आप बताएं कि आपने प्रेजेंटेशंस दी हुई है, आपने कॉन्फ्रेंस अटेंड की हुई है, आपने डिफरेंट इंटर्नशिप्स की हुई है, तो वहां पे आपने कम्युनिकेट किया हुआ है डिफरेंट हायरार्किकल लोगों के साथ, तो हर चीज को एक्सप्लेन करना विद एग्जांपल। खत कहानियां नहीं लिखते हैं, द जेनरिक थिंग्स दे आर नॉट इंटरेस्टेड इन जेनरिक थिंग्स, जनरल थिंग्स उनको इंटरनेशनल मिल जाएंगी और वो सब पे अप्लाई हो, वो आपके बारे में जानना चाहते हैं। और दूसरी एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज यहाँ पे भी मैं मेंशन करूंगा, ऑनर एज अवार्ड आल्सो, ये दो चीजें ट्राई करें। अगर जाहिर है आपके ऑनर्स हैं, कोई आपने गोल्ड मेडल जीता हुआ है, कोई स्कॉलरशिप विन की हुई है, कोई कंपटीशन विन किया हुआ, ये लिखें ताकि उनको थोड़ा आइडिया होगा कि आप में पोटेंशियल है बाकी फील्ड्स के लिए भी। और एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज जो आपको लगता है हेल्दी एक्टिविटीज हैं, इवन स्पोर्ट्स और रीडिंग और वॉचिंग मूवीज, इवन दीज काइंड ऑफ थिंग्स, क्योंकि समटाइम्स वो इस चीज में इंटरेस्टेड होते हैं, वो क्वेश्चन भी पूछ लेते हैं, लेकिन ऐसी नहीं लिख देना कि 4 बच्चों ने वॉचिंग मूवीज लिखा था तो चारों ने आगे 20 बच्चों ने भी वॉचिंग मूवीज लिख दी है, वो बाद में पूछ लेते हैं कि अच्छा आपने बैडमिंटन के लिखी हुई है, बैडमिंटन ये चीज बताया बैडमिंटन में, और आपने कभी बैडमिंटन खेली नहीं होती, वो तो ऐसे ही उसने भी लिखा था, मैंने कहा चलो बैडमिंटन अच्छी चीज है मैं भी लिख देता हूँ। तो ये ऐसे ब्लंडर नहीं मारने, जो चीज आपको लगता है कि सीवी में आपने लिखी है उसकी एक एक चीज आप जस्टिफाई कर सकें। ये इवन आई थिंक आपका जो
इंडस्ट्रियल इंटरव्यू होता है इंडस्ट्री के लिए, उसमें भी ये चीज इंपॉर्टेंट होती है कि वो सीवी में से कोई भी चीज आपसे पूछ सकते हैं, जो भी लिखो वो जस्टिफाई कर सको, जो आपको लगा कि ये अगर उन्होंने पूछ लिया तो मैं जस्टिफाई नहीं कर सकता उसको हटा दो, क्योंकि नहीं लिखा होगा तो कोई नहीं पूछेगा कि ये आपने क्यों नहीं लिखा, लिखा होगा तो वो आपसे पूछेंगे कि ये क्यों लिखा है। तो ये कुछ आई थिंक मैंने समराइज आई थिंक तमाम चीजें आई थिंक कर दी है, और इसमें एंड पे आई थिंक रेफरेंस लेटर्स तो आपने लगाने ही है, प्रेफरेबल ये भी होता है कि आप रेफरेंसेस जो आपने रेफरेंसेस जिनसे लेने हैं ना उनकी डिटेल्स भी एंड पे लिख देते हैं, एंड पे रेफरेंसेस और उसमें टू आप लिख देते हैं कि उनका नाम, उनकी डेजिग्नेशन, उनका डिपार्टमेंट और यूनिवर्सिटी और उनका ईमेल आईडी, ये जो चीजें हैं, या आप दो बंदों की दो या तीन, अगर प्रोग्राम्स में तीन बार अगर रिक्वायर्ड होते हैं तो तीन बंदों के लिख देते हैं, दो रिक्वायर्ड होते हैं तो दो लिख देते हैं, ये प्रेफरेबल होता है क्योंकि फिर उनको सीवी से ही वो चीजें इन्फॉर्मेशन मिल जाती है, उनको रेफरेंस लेटर और वो एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन देखने की जरूरत नहीं पड़ती। मैं यहाँ पे दो चीजें ऐड करूंगी कि फॉर एग्जांपल जैसे कंटिन्यू करूंगी सर की बात को कि यूजुअली जो मेरा जब हमारे इंटरव्यू कंडक्ट हुए थे या उसके अलावा भी मोस्टली अब हम इस समटाइम्स इंटरव्यूज में भी होते हैं तो यहाँ पे ज्यादा ये देखा जाता है इट्स नॉट अबाउट कि उन्होंने आपके सिर्फ पढ़ाई पढ़ाई और चीजें देखनी है, उन्होंने ओवरऑल आपकी पर्सनैलिटी जज करनी है। सो ये एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज या स्पोर्ट्स या इस तरह इनमें इनसे भी रिलेटेड क्वेश्चन को लाजमी करते हैं। अच्छा, मेरा एक क्वेश्चन यहाँ पर है, क्या सीवी एक पेज की होनी चाहिए या दो या तीन, कुछ ऐसा कोई आइडिया है कि ओपन है? बैचलर लेवल पे आई थिंक इट्स ऑलवेज प्रेफरेबल कि दो पेजेस से ज्यादा ना हो, दो तक चल जाती है, लेकिन अगर आपने तीन चार पेजेस की बना दी बैचलर लेवल पे, क्योंकि आप लेट्स से मास्टर्स कर चुके हैं, आपकी पब्लिकेशंस हैं, प्रोफाइल इंप्रूव हो गई है, तो लेट्स से देन इट मेक सेंस कि मे बी आप तीन तक चले जाएं, लेकिन अगर आप बैचलर लेवल पे तीन चार पेजेस की बना रहे हैं और लेट्स से हाफ पेज की बना दी अगर, तो वो इसका मतलब कुछ है ही नहीं आपके पास, और अगर आपने तीन पेजेस की बना दी तो इसका मतलब है कि आपने एग्जैजरेट कर दिया। तो कीप इट इन माइंड कि टू पेजेस, वन एंड हाफ पेज, टू पेज मैक्सिमम, ये रीजनेबल, कोई लिमिट नहीं है लेकिन प्रेफरेबल। और समटाइम्स ये प्रोग्राम्स में भी लिखा, प्रोग्राम्स की डिटेल्स अगर आप पढ़ेंगे तो उसमें लिखा होता है कि आपका LOM SOP वन पेज का होना चाहिए या आपकी CV वन पेज, यूजुअली जो होता है वो प्रोग्राम डिटेल्स में ये चीजें लिखी होती है कि एक पेज से ज्यादा एक सीट ना हो या वन या टू पेजेस से ज्यादा एक सीट ना हो, लेकिन प्रेफर ये कहता है टू से ना हो, लेकिन अगर आपके प्रोग्राम डिटेल में लिख दिया कि मोर देन वन नहीं होनी चाहिए तो फिर जो है वो आपको उस पर स्टिक करना पड़ता है कि आपकी वन हो। Exactly. यहाँ पर वो मैं चीज स्किप कर गए, तो मोटिवेशन लेटर में उन्होंने हर दफा लिखा होता है, तो आपने प्रोग्राम डिटेल्स लाजमी पढ़नी है, उसमें उन्होंने बार वो वर्ड्स डिफाइन किए होते हैं कि लेट्स से 2000 वर्ड्स या 1000 वर्ड्स से ज्यादा ना हो, तो फिर आपने उसको स्ट्रिक्टली फॉलो करना है, एक वर्ड भी 1000 से ज्यादा नहीं होना चाहिए, क्योंकि वो आपका नेगेटिव पॉइंट है, वो उसी टाइम साइड पे कर देंगे कि आपने रिक्वायरमेंट्स जो वही नहीं पढ़े, और अगर उन्होंने वन पेज लिख दिया है तो वन पेज से ज्यादा नहीं होना चाहिए, एक लाइन भी अगर सेकंड पेज पे होगी तो आप वैसे ही डिस्क्वालीफाई होते हैं। और यहाँ पे एक ये आपकी एबिलिटी है कि आप कैसे सबको समराइज कर सकते हैं। दूसरी बात ये कि जब ये सेकंड पॉइंट था कि जब सर बात कर रहे थे कि फाइनल ये प्रोजेक्ट से रिलेटेड कि आपने उसकी डिस्क्रिप्शन ज्यादा लिखनी है, वो आपसे रेलेवेंट है या नहीं है, तो इसमें बाद में ये ऐड करूंगी नॉट इन सीवी बट इस पॉइंट को लेके मैं दोबारा पीछे जाऊंगी SOP स्टेटमेंट ऑफ पर्पस या LOM पे मोटिवेशन लेटर जो है आपका। अप्लाई कर सकते हैं उस प्रोग्राम में, ये इतना कंपलसरी नहीं है। फॉर एग्जांपल आप सेपरेशन का सब्जेक्ट पढ़ते हैं, सेपरेशन में आप मेम्ब्रेन्स या कुछ इस तरह से रेलेवेंट कोई टॉपिक पढ़ते हैं, ठीक है, आपने इतने सब्जेक्ट्स पढ़े, इतने सब्जेक्ट्स में कोई ना कोई कहीं पे आपने फॉर एग्जांपल टॉपिक ही पढ़ा होगा, फिर आप उसको कैसे सेपरेट कर सकते हैं कि इस सब्जेक्ट में मैंने ये टॉपिक पढ़ा था और वो मुझे बहुत इंटरेस्टिंग लगा, फिर मैंने उसको थोड़ा डिग आउट किया, मैंने उसको मजदीक पढ़ा क्योंकि मुझे इसमें इंटरेस्ट था, तो मैंने आई कम टू नो के इस फील्ड्स में ये एप्लीकेबल है, या फिर आप उसको एक्सप्लेन करना शुरू करते हैं, इसलिए वहां से मुझे इंटरेस्ट हुआ और मैं इसलिए इस प्रोग्राम में अप्लाई करना चाहता हूँ या चाहती हूँ। सो इट्स नॉट नेसेसरी कि आपने प्रोजेक्ट किया ही हो उससे रेलेवेंट या आपकी कोई रिसर्च हो उससे रेलेवेंट, बिकॉज इट्स
अ बैचलर, आप बैचलर में ये नहीं कि आपने जो है पीएचडी के लेवल की आपने रिसर्च कर ले ऑलरेडी कर चुके होंगे, और ये भी इस कि आपका रेलेवेंसी इतनी नहीं है, लेकिन आपने खुद बनानी होती है, वो आप अपने सब्जेक्ट्स के थ्रू भी बना सकते हैं, वो अपने इंटरेस्ट के थ्रू भी बना सकते हैं। बट ये मेजर क्वेश्चन जो आता है कि हमने इससे रिलेटेड प्रोजेक्ट नहीं किया तो हम अप्लाई नहीं कर सकते, ये सच नहीं है। और इसमें एक चीज ये भी है कि जब आप एलैबोरेट कर रहे हैं सब्जेक्ट में, तो इतना एलैबोरेट ना कर दें कि उसके सारे कोर्स कंटेंट बताना शुरू कर दें, या उसको इतना एलैबोरेट करना शुरू कर दें कि आपके जो वर्ड्स लिमिट है वो सारी उसी में ज्यादा हो जाए। ब्रीफली एलैबोरेट करना है। और उसमें एक चीज बाजवा जो मेरी अटेम्प्ट थी, मैंने लेक्चर अगर मैंने रियोलॉजी में मास्टर्स किया था, तो जब मैंने उसको एक्सप्लेन करता था तो मैं बताता था कि मैंने रियोलॉजी के कोर्स पढ़े थे, और उसमें जाहिर है फिर मैंने एक दो टॉपिक हाईलाइट कर दिए कि मैंने लेक्चर पॉलीमर रियोलॉजी बड़ी डिटेल में पढ़ी थी और उसमें मेरा इंटरेस्ट डेवलप हुआ था, ये लिख के फिर मैंने उसको जस्टिफाई इस तरह किया था कि उसका मेरा जो इंटरेस्ट है वो हाईलाइट होता है कि उस सब्जेक्ट में मेरा ग्रेड जो है वो ए है या ए प्लस है। उससे उनको थोड़ा सा आइडिया भी होगा कि लेक्चर अगर इसने कोई चीज बात लिखी है तो उसने उसको प्रूफ किया कि वाकई उसमें इंटरेस्ट होगा जो उसका अच्छा ग्रेड भी है। तो इस तरह आप थोड़ा सा मैनिपुलेट करके, मैनिपुलेट तो नहीं लेकिन आप उसको क्रिटिकली यूज कर सकते हैं इन्फॉर्मेशन को किसी भी पॉइंट को प्रूफ करने के लिए। तो सिर्फ जो है वो अगर आप बातें कर रहे हैं, हवाई बातें कर रहे हैं जिसको आप प्रूफ नहीं कर पा रहे, तो वो थोड़ा सा एम्बिग्विटी हो जाती है, वो थोड़े से केयरफुल हो जाते हैं कि इसने ऐसी बातें लिखी। लेकिन अगर आपके पास सॉलिड उसका प्रूफ है, आप उसको प्रूफ कर देते हैं, तो फिर बात सरल हो जाती है। आपने से ऑलमोस्ट हारे आए हो कि किसी की भी डिग्री कम्प्लीट नहीं है, तो आप अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन उसमें ये होता है कि आपकी अभी तक का जितना कंप्लीट हो चुका है उसकी ट्रांसक्रिप्ट आपके पास हो गई, फिर आपको वहां से मिल जाती है। और उसमें बाजार में ये लिखा होता है कि सर्टिफाइड, और जो है ना आपका सर्टिफाइड ऐसे कुछ वर्ड उन्होंने यूजुअली यूज करते हैं, वो आपने लिखा होगा कहीं ये अटेस्टेशन और सर्टिफाइड और वेरीफाइड डिग्री जो है वो अपलोड करें। तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना, सर्टिफाइड का मतलब है कि जिस यूनिवर्सिटी ने इशू किया जाए उसकी स्टैंप होती है, तो जो ऑनलाइन एप्लीकेशन है उसके लिए वो एनअप है। जैसे आपने क्या करना है, ट्रांसक्रिप्ट है आपके पास, उसको आपने स्कैन करना है, और जो आपको ऑफिशियल यूनिवर्सिटी से मिला, डाउनलोड करके नहीं, जो आपने ऑफिशियल यूनिवर्सिटी से जो है वहां से आपको मिलता है वो क्या है, एडमिन ब्लॉग से जो आपको इशू करवाते हैं वहां से आप ले लेना ऑफिशियल ब्लॉग से भी आपको कुछ अटेस्टेशन करानी होती है। हां, तो वहां से आप अटेस्ट करवा लें और वहां से इशू करवा लें, और वो आपने जस्ट स्कैन करके अपलोड कर देनी है। कुछ प्रोग्राम्स में अगर वो रिक्वायर करते हैं कि आपने ओरिजिनल जो है वो हार्ड कॉपी में सेंड करनी है। यहां पे क्वेश्चन है कि अब मेरा क्वेश्चन है कि मोस्टली स्टूडेंट अब 7th सेमेस्टर के हैं, तो अब इनके लिए तो डिग्री कंप्लीट नहीं है, सो व्हाट दे विल डू कि वो इनकंप्लीट अपनी जो ट्रांसक्रिप्ट है वो एडमिन से इशू करवाएंगे, देन उसको साइन करवाकर देन दे कैन अपलोड इट हियर। एग्जैक्टली, तो वो जो भी अब लेट्स से 6 सेमेस्टर में कंप्लीट है, 6 सेमेस्टर की जो आपका ट्रांसक्रिप्ट है वो वहां से निकलवाएंगे एडमिन से, और उसको मतलब वहीं से वो वेरीफाई करते हैं, तो वो वहां से वो वेरिफिकेशन करवा लेंगे कि आप यूनिवर्सिटी ने वेरीफाई कर दी है अपनी डिग्री या अपनी ट्रांसक्रिप्ट को, वो वेरीफाई जो है वो उन्होंने स्कैन कर लेना और उसको अपलोड कर देना। लेकिन बाद में क्या होता है कि कुछ प्रोग्राम आई थिंक बहुत कम ऐसे हैं, लेकिन नहीं भी कुछ हो सकते हैं कुछ प्रोग्राम जिसमें वो कहते हैं कि जी आप अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स जो है वो हमें सेंड करें बाय पोस्ट। उस केस में फिर आपने क्या करना है कि आपको वो डिग्री या जो भी सर्टिफिकेट या ट्रांसक्रिप्ट जो भी इनकम्प्लीट है वो आपको HEC से मे बी वेरीफाई करवाना होगा। पॉइंट में नहीं होता, मेरे साथ ऐसे हुआ था, लाइक मेरे प्रोग्राम में जब मेरी सिलेक्शन हो गई थी तो फिर उन्होंने बोला था ओरिजिनल सेंड करने, तो लेकिन वो ओरिजिनल जो है वो आपको HEC से एडजस्ट करवा के भेजने पड़े। लेकिन जब आपकी हो जाती है, जब हो जाती है, लेकिन वो आपको आपने माइंड में रखना है कि वो फिर आपको HEC से एडजस्ट करवानी पड़ेगी। फिर अटेस्टेशन का मतलब है कि HEC से एडजस्ट करवाएं, वो जो प्रोसीजर आई थिंक सबको ऑलमोस्ट पता होगा, या नहीं पता होगा तो HEC की वेबसाइट पे आई थिंक अब तो उन्होंने ऑनलाइन भी कर दिया था। हां जी, वो सिलेक्शन के बाद के प्रोसीजर और उसको ऑनलाइन अपलोड कर दे। एक चीज है जो मैंने यहाँ पे लिखी हुई है, बार दफा ट्रांसक्रिप्ट और डिग्री के अलावा वो आपसे मांग लेते हैं होप सर्टिफिकेट या मैरिट सर्टिफिकेट। आप होप सर्टिफिकेट क्या है, यूनिवर्सिटी इशू कर देती है, वहां से डिपार्टमेंट इशू कर देता है, तो उस पर यह लिखा होता है कि आपकी डिग्री किस मंथ में नेक्स्ट ईयर कंप्लीट हो जाएगी, ताकि उन्हें ये कंफर्म हो कि आपकी डिग्री जब उनका प्रोग्राम स्टार्ट होगा तो आपकी डिग्री कंप्लीट हो जाएगी कि नहीं होगी। तो ये बात वो मांगते हैं, तो वो आप यूनिवर्सिटी या डिपार्टमेंट से ले लें। और एक चीज है मैरिट सर्टिफिकेट,
ये मेरे ख्याल से मोस्ट ऑफ द प्रोग्राम्स मांगते हैं, और ये क्या है, ये आपको यूनिवर्सिटी से मिलता है और इससे आपको पता चलता है या उनको पता चलता है कि आपकी क्लास में पोजीशन क्या है। तो वो जाहिर है उनके पास सारा डेटा होता है आपके सीजीपीए का, तो आपकी क्लास का क्या सीजीपीए, तो उससे वो आपकी टॉप 5% में है, टॉप 10% में है, या क्लास में क्या पोजीशन है, वो आपको सर्टिफिकेट में लिख के वो यूनिवर्सिटी इशू करती है। तो आई थिंक वो आपको एडमिन से बात करनी पड़ेगी और वहां से वो इशू होता है। तो ये दो सर्टिफिकेट ऐसे हैं जो मुझे अभी याद है, मे बी कोई और चीज भी हो, लेकिन ये दो मोस्ट कॉमन। पॉप सर्टिफिकेट डिपार्टमेंट देता है और मैरिट सर्टिफिकेट जो है वो एडमिन यूनिवर्सिटी देता है। लेकिन किसी ने नहीं भी मांगा, आप किसी की पोजीशन विद इन 5 or 10 है, तो मैं ये रिकमेंड करूंगी कि आप खुद से लगा दें। हां, क्योंकि उसे एटलीस्ट जस्टिफाई हो जाएगा कि आपकी क्लास में पोजीशन क्या है, क्योंकि सीजीपीए से उन्हें पता नहीं चलेगा कि बाकियों की क्या पोजीशन है। तो अगर आप लेट्स से टॉप 5% में आते हैं तो आई विल प्रेफर कि आप वो ले लें और उसको साथ अटैच कर दें, क्योंकि डॉक्यूमेंट्स की कोई लिमिट नहीं होती। वो आप जो भी डॉक्यूमेंट्स आप से अटैच करना चाहते हैं कंपाइल करें सारी फाइल्स एक साथ और एक सिंगल एप्लीकेशन अप्लाई करें, या अगर एप्लीकेशन फॉर्म में अलग अलग है कि आप यहाँ पे सीवी अपलोड करें, यहाँ पे ये चीज करें, यहाँ पे ये चीज करें, तो सब अलग अलग कर दें। और एंड में एक ऑप्शन होती है एक्स्ट्रा डॉक्यूमेंट या एडिशनल डॉक्यूमेंट, तो वहां पे फिर आप होप सर्टिफिकेट या जो भी डॉक्यूमेंट्स आपको लगते हैं कि ये एक्स्ट्रा है लेकिन ये प्रोफाइल को स्ट्रॉन्ग कर रहे हैं, साथ वो भी अप्लाई कर दीजिए, अपलोड कर दें। और यहाँ पे मैं सब बच्चों से भी कहूंगी कि हम अपनी बेसिस अपनी इंफॉर्मेशन उस टाइम 2015 के रिस्पेक्ट से बता रहे हैं कि एडमिन ब्लॉक या अली 1-5 में से वो ये सब बच्चे जो आए हैं यूरोप या जापान वगैरह जिनको स्कॉलरशिप मिली है, तो वो आपको ये सब डॉक्यूमेंट्स के बारे में बेटर बता सकते हैं। अब जी आगे चलते हैं, प्रूफ ऑफ नेशनैलिटी। ऑफ कोर्स अगर आपने अब्रॉड मूव करना है, जाना है, तो आपको पासपोर्ट चाहिए, तो इसलिए ये बेटर है कि आप जितनी जल्दी आपके पास होगा, क्योंकि आपको ये जो है वो एप्लीकेशन में आई थिंक मोस्ट ऑफ द एप्लीकेशन या सारी एप्लीकेशन में पासपोर्ट चाहिए, तो जितना एज सून एज पॉसिबल आप ये ऑब्टेन कर लेते हैं ताकि इसकी कॉपी आप लगा सकें ऑनलाइन एप्लीकेशन में। तो पासपोर्ट आ गया, और उसके बाद एक चीज़ जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जो बेसिकली मैंने आपको कैटेगरी बताई थी स्कॉलरशिप की ए और बी, तो अगर आपको उन्होंने वो ये वेरीफाई करना है कि आप किस कैटेगरी में लाइक करते हैं, तो उसके लिए आपको एक रेजिडेंट सर्टिफिकेट प्रोवाइड करना होता है कि आप कहाँ रहे हो, और कभी आप यूरोप आए हो या यूरोप में आप 12 महीने से ज्यादा तो नहीं रहे, स्पेशली उन कंट्रीज में जिसमें वो प्रोग्राम ऑफर हो। लेट्स से आपने कोई प्रोग्राम सेलेक्ट किया और वो बेल्जियम में, फ्रांस में और पुर्तगाल, इन तीन कंट्रीज में है, तो ये वेरीफाई करेंगे कि इन तीन कंट्रीज में या पूरे यूरोप में आप 12 महीने से ज्यादा स्टे तो नहीं किया कभी पिछले 5 साल में। पिछले 5 साल में 12 महीने से ज्यादा अगर आपका स्टे है तो फिर आप कैटेगरी बी में चले जाएंगे। अदरवाइज आई थिंक कोई भी अगर मूव नहीं किया हुआ कभी, लेकिन उसको ये सर्टिफिकेट लाजमी प्रोवाइड करना है। अब ये मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है कि ये यहाँ पर मैं एक बात करना चाहता हूँ, वो ये कि जैसे आपकी डी या फिर आपका पासपोर्ट भी उतना है इक्वली बल्कि ज्यादा इम्पोर्टेंट है। मोस्टली होता है कि स्टूडेंट्स तमाम चीजें अपने डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट करते रहते हैं और बाद में पता चलता है अप्लाई करते हुए कि पासपोर्ट है ही नहीं हमारे पास, तो ये भी एक है आपके पास है कि अगर आपका माइंड है कि आपने अब्रॉड स्कॉलरशिप के लिए जाना है तो एज अर्ली एज पॉसिबल अपने पासपोर्ट के लिए अप्लाई करते हैं, और उसके बाद एटलीस्ट 5 years होती है तो 5 साल तक वो वैलिड है, तो आप 5 साल तक अप्लाई कर सकते हैं। एप्लीकेशन के लिए सारे प्रोग्राम्स के लिए आपको पासपोर्ट चाहिए, तो अगर आपको चाहिए तो इसका मतलब है कि आपको चाहिए, तो अगर आपका नहीं होगा तो फिर ये है कि वो मसला हो जाएगा। एप्लीकेशन सबमिट करते वक्त ही आपने अपलोड करना है। एग्जैक्टली, तो अभी आपके पास टाइम है तो आई थिंक जल्दी भी मिल जाता है, लेकिन आप डेडलाइंस पहले नोट कर लें कि आपको कितना टाइम है आपके पास, कि आपको अर्जेंट अप्लाई करना है या नॉर्मल अप्लाई करना है, लेकिन जितनी जल्दी अप्लाई कर देंगे उतना आप सेफ साइड पे चले जाएंगे। और दूसरी चीज ये जो रेजिडेंस का है, ये भी आप जितना जल्दी अप्लाई कर लें, क्योंकि बाज दफा अगर आप यूनियन काउंसिल या इस तरह के इदारों से ले रहे हैं तो बाज दफा ये चीजें डिले में चली जाती है, और ये बेसिकली इसमें या ये आप यूनिवर्सिटी से भी ले सकते हैं, ये दो ऑप्शन है, या तो आप यूनियन काउंसिल जो आपका लोकल कम्युनिटी है वहां से लेना है, या आप यूनिवर्सिटी अगर हॉस्टल में रह रहे हैं और यूनिवर्सिटी में है तो वहां से आप ले सकते हैं। और उसमें ये चीजें हैं जो इंपॉर्टेंट है, ये आप नोट डाउन कर लें कि आपका जो डॉक्यूमेंट है वो जो डॉक्यूमेंट ये मैंने बताया रेजिडेंस सर्टिफिकेट, ये 6 महीने या 12 महीने, ये डिपेंड करता है, ये आप देख लें उस प्रोग्राम में लिखा होता है कि 6 महीने से ज्यादा पुराना ना हो या 1 साल से ज्यादा पुराना ना हो,
क्योंकि अगर ज्यादा पुराना डॉक्यूमेंट होगा तो वो उसको अब एक्सेप्ट नहीं करते, तो रीसेंट डॉक्यूमेंट होना चाहिए और उसके ऊपर ये चीजें जो इन्फॉर्मेशन मैंने यहाँ लिखी हुई ये लाजमी लिखी होनी चाहिए, आपका नेम, डेट ऑफ बर्थ, आपका करंट एड्रेस क्या है और जब ये इशू हुआ है सर्टिफिकेट, और ये सेंटेंस लिखा होना चाहिए कि आपने यूरोप में या जो कंट्रीज उस प्रोग्राम के हैं उसमें आप 12 महीने से ज्यादा नहीं रहे पिछले 5 साल में, इससे वेरीफाई हो जाएगा कि आप कैटेगरी ए स्कॉलरशिप में लाए गए हैं, तो ये डॉक्यूमेंट आपको लाजमी चाहिए। ठीक हो गया, इसमें कोई आई थिंक ऐसा कोई इंपॉर्टेंट चीज नहीं है, बट लेकिन ये है कि ये दोनों डॉक्यूमेंट खुद से बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें कोई एक्सप्लेन करने वाली चीज नहीं है, लेकिन ये दोनों डॉक्यूमेंट आप अभी से ही इसको सोचना शुरू कर दें कि कहाँ से आपने लेना है और कब आप ले सकते हैं। अब मैं क्विकली, ये प्रोग्राम की वेबसाइट है जिसमें मैं आपको थोड़ा सा ओवरव्यू दूंगा कि जब आप प्रोग्राम की वेबसाइट ओपन करेंगे तो आपको किस तरह की इन्फॉर्मेशन इजिली अवेलेबल हो जाएंगे। लेट्स से अब इसमें अगर आप ये टॉप लेफ्ट कॉर्नर पर देखें तो ये प्रोग्राम है बायोग्राफ, बायोग्राफ का प्रोग्राम मैंने लिस्ट में गया, वहां से मैंने उसका लिंक खोला तो ये उस प्रोग्राम की वेबसाइट ओपन होगी और ये डिफरेंट चीजें अवेलेबल है, जनरल इन्फॉर्मेशन, प्रोग्राम डिटेल्स, स्कॉलरशिप्स, हाउ टू अप्लाई, स्टूडेंट लाइफ, डाउनलोड, एवरीथिंग। तो यहाँ से जब आप वेरी करेंगे तो डिफरेंट चीजें आपको नजर आना शुरू हो जाएंगी। अब इसमें मैं क्विकली एक चीज आपको दिखा दूंगा, लेट्स से जहाँ पे आप देख सकते हैं कि इस प्रोग्राम की, बाय द वे ये वो प्रोग्राम है जिसमें अभी 16 का CR जो है जिसने अभी स्टार्ट किया और उसने आई थिंक फ्रांस में वो आया है, सो आइदर दिस वन और दिस वन, so either University of Lille or University of Troyes, University of Troyes, तो वो यहाँ पे आया बेसिकली। तो ये फ्रांस की, पोलैंड की, इटली, तीन कंट्रीज हैं या और मे बी दो डिफरेंट यूनिवर्सिटीज हैं फ्रांस की और दो ये डिफरेंट कंट्रीज की हैं, तो ये चार यूनिवर्सिटीज हैं जो ये प्रोग्राम हैंडल करेंगे, तो आपको एटलीस्ट मे बी दो या तीन यूनिवर्सिटी में जाना पड़ेगा डिपेंडिंग अपॉन क्या आप कौन सा ट्रैक चूज करते हैं, क्योंकि हर प्रोग्राम में उन्होंने डिफरेंट ट्रैक्स डिफाइन किए होते हैं कि ये बच्चा जो है वो पहले यूनिवर्सिटी में जाएगा, फिर उसका इंटरेस्ट ये है तो ये इसमें जाएगा, तो आपकी दो तीन डिफरेंट यूनिवर्सिटीज होंगी, तो वो जो पूरा बैच होता है उसको डिवाइड कर देते हैं डिफरेंट आपके ग्रुप्स में, तो एक ग्रुप कहीं और जा रहा होता है, एक कहीं और जा रहा होता है, ताकि वो सारे एक जगह गैदर ना हो जाए। और इसमें एक ये इन्फॉर्मेशन लिखी हुई है कि यूनिवर्सिटी ऑफ लिली जो है ये कोऑर्डिनेटिंग इंस्टीट्यूशन, मतलब ये यूनिवर्सिटी जो है वो इस पूरे प्रोग्राम को डील करेगी, सारी इन्फॉर्मेशन इस यूनिवर्सिटी के पास होगी। ठीक हो गया, ये आपको पता चल गई इन्फॉर्मेशन। अब लेट्स से ये मैं मूव कर गया हूँ एक और टैब के ऊपर, तो मुझे यहाँ से दो इन्फॉर्मेशन मिल रही है, एक तो इस प्रोग्राम की डेडलाइन, तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि ये जी नवंबर 15 से स्टार्ट होगी और मार्च 4 पे इसकी डेडलाइन, उन कैंडिडेट्स के लिए जो एरास्मस मंडल स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, तो आप जाहिर आप स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके लिए ये डेडलाइन है, ये एक प्रोग्राम के लिए है, तो आपने अगर कोई और प्रोग्राम देखना है तो आप उसकी वेबसाइट ओपन करेंगे और वहां से आपको ये चीजें मिलेंगी। अब ऐसे ही अब मैंने जैसे आपको बताया था स्कॉलरशिप का, तो ये अगर आपको नजर आ रहा हो तो ये मंथली अलाउंस उन्होंने लिखा हुआ है कि 1000 यूरो जो है वो आपको पर मंथ मिलेगी, ये अगेन एक वेरिफिकेशन है। अब नेक्स्ट हम मूव कर जाते हैं उसी प्रोग्राम का नेक्स्ट टैब के ऊपर, तो उन्होंने लिखा हुआ है जी कि ये देखें अगर आप, तो ये उन्होंने लिखा हुआ केमिकल इंजीनियरिंग, तो मतलब उन्होंने रिक्वायरमेंट्स में लिखा होता है कि कौन सी डिग्रीज काइंड ऑफ या रेलेवेंट या इस तरह की डिग्रीज एक्सेप्टेबल है, तो इसमें आपको इजीली केमिकल इंजीनियरिंग मिल रहा है तो ये रेलेवेंट है, और उन्होंने लिखा हुआ है कि लास्ट ईयर जो स्टूडेंट्स वो भी अप्लाई कर सकते हैं, और अगर आप इंग्लिश की रिक्वायरमेंट देखें तो उन्होंने ये लिखा हुआ है कि IELTS TOEFL ये आपको चाहिए, लेकिन साथ उन्होंने और करके ये भी लिखा हुआ कि अगर आपके पास वो लेटर है जिसमें ये मीडियम इंस्ट्रक्शन इंग्लिश लिखा हुआ है तो वो लेटर भी काफी है, लेकिन इस पे मैं आपको सारी गाइडलाइंस दे चुका हूँ ऑलरेडी कि अगर IELTS हो तो बेटर। अब ये है जैसे उन्होंने बताया हुआ है कि आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स चाहिए, अब ये लिस्ट है डॉक्यूमेंट जो आपको उस वेबसाइट से भी पता चल जाएगी, डिप्लोमा हो गया, ट्रांसक्रिप्ट हो गया, अब ये लिखा हुआ है रैंकिंग, आपकी रैंकिंग क्या है क्लास में, जैसे मैंने आपको कहा था कि मैरिट सर्टिफिकेट तो ये आपको इसके लिए चाहिए, उसके बाद लैंग्वेज सर्टिफिकेट अगर आपके पास है, CV, पासपोर्ट, सी वैलिड आईडी डॉक्यूमेंट, उसके बाद रेजिडेंस जो मैंने आपको रेजिडेंस सर्टिफिकेट कहा था, रिकमेंडेशन लेटर्स 2 चाहिए, उसके बाद ये इनका कोई पर्टिकुलर डिक्लेरेशन ऑनर है, ये आपको ये टेम्पलेट मिल जाएगा इसको फिल कर लेना, ये मुश्किल नहीं है, और अदर डॉक्यूमेंट जो सी उन्होंने लिखा हुआ कि अदर डॉक्यूमेंट जो आपको लगता है कि आपकी एप्लीकेशन के लिए रेलेवेंट है वो भी आप प्रोवाइड कर सकते हैं, इट्स अप टू यू। तो ये डॉक्यूमेंट्स का ओवरव्यू हो गया। अब उसके बाद ये मैंने आपको कहा कि हर प्रोग्राम की ऑनलाइन एप्लीकेशन है, तो यहाँ से ये उन्होंने लिखा हुआ है जी कुछ गाइडलाइंस दी है कि इंग्लिश में होगी और ऑल द रिक्वायरमेंट डॉक्यूमेंट्स PDF फॉर्म में आपने अटैच करने, ये भी इंपॉर्टेंट होता है कि PDF में हो सारे, जाहिर इंग्लिश लैंग्वेज में है, और ये इंपॉर्टेंट है कि वेट ना करें कि डेडलाइन लेट्स से 4 मार्च है तो मैं 3 मार्च को अप्लाई करूंगा,
क्योंकि जब आप अप्लाई करते हैं तो बाद जब आपको पता चलता है कि 10 चीजें ऐसी हैं जो अभी मेरे पास है ही नहीं, या वो उनकी इन्फॉर्मेशन ही नहीं है मेरे पास, तो जितनी जल्दी हो एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना शुरू कर दें, सबमिट ना करें, उसको सेव करके रख लें, बाद में सबमिट कर दें, लेकिन जितनी जल्दी हो उसको फिल करना देखना स्टार्ट कर दें। जब आप सबमिट कर देंगे तो आपके पास एक्नॉलेजमेंट आ जाएगी कि जी सबमिट हो गया। और उसके बाद उन्होंने लिखा है कि अगर इस प्रोग्राम में अगर आप एक से ज्यादा एप्लीकेशन सबमिट कर देते हैं, लेट्स से आपने एक सबमिट किया आपने कहा नहीं ये खराब हो गया मैं एक और कर देता हूँ, तो जो मोस्ट रिसेंट वन होगी ना आपकी एप्लीकेशन वो कंसिडर होगी। ये एक प्रोग्राम की बात कर रहा हूँ, तीन प्रोग्राम की बात नहीं कर रहा। उसके बाद थ्री डिफरेंट, यहाँ पर भी उन्होंने फिर लिखा हुआ है कि मैक्सिमम थ्री में आप डिफरेंट प्रोग्राम में अप्लाई कर सकते हैं, थ्री से ज्यादा में नहीं करना। अब ये उन्होंने वही जो सर्टिफिकेट रेजिडेंट सर्टिफिकेट है उसकी कुछ गाइडलाइंस दी हुई है जो मैं ऑलरेडी आपको सारी बता चुका हूँ कि आपने कहाँ से लेना है और उस पर क्या क्या चीजें मेंशन होनी चाहिए, तो इसको मैं वो नहीं करूँगा। उसके बाद अब ये वही सारी चीजें जो अभी हमने डिस्कस की हैं, जस्ट स्टेप बाय स्टेप मैंने एक दोबारा लिख दिए हैं कि कोर्स चूज करें, वेबसाइट उसकी देखें, एडमिशन रिक्वायरमेंट्स देखें, डेडलाइंस देखें, डॉक्यूमेंट्स देखें, एक फाइल बना लें उसमें ये सारी चीजें नोट डाउन कर लें। उसके बाद अगर इंग्लिश टेस्ट लेना तो उसके लिए रजिस्टर करें, अपनी ट्रांसक्रिप्ट या डिग्री निकलवा लें, रिकमेंडेशन लेटर्स का पूछ लें टीचर से, एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना शुरू कर दें, मोटिवेशन लेटर सीवी अगर डॉक्यूमेंट्स लिख लें, सारे डॉक्यूमेंट्स को एक फोल्डर में कॉपी कर लें और सारे एक बार चेक कर लें कि आपके पास सारे डॉक्यूमेंट्स हैं। जब आपको लगे कि आपका एप्लीकेशन फॉर्म कम्प्लीट है, सारे डॉक्यूमेंट्स रेडी हैं, तो फिर आप अप्लाई कर सकते हैं उस जो भी आपने एरास्मस मंडल का प्रोग्राम चूज किया उसमें। तो ये काइंड ऑफ ओवरव्यू हो गया दोबारा से, ये भी यही चीज है पिक्टोरियल फॉर्म में, तो आई थिंक आई एम नॉट गोइंग टू एक्सप्लेन इट बिकॉज यू कैन सी सर्च किया, कोई शॉर्टकट नहीं है उसको, ये साल का प्रोसीजर है, आपको प्रोसीजर फॉलो करना है, कंफ्यूज ना हो, तीन प्रोग्राम्स में अप्लाई करना है तो उसको दिमाग में रखें, उसके बाद एप्लीकेशन जो है वो बिफोर डेडलाइन सबमिट कर दें ताकि आपके पास जो है इनफ टाइम हो। और आखिरी चीज, सीनियर से हेल्प लें, हम अवेलेबल है उससे लें। और दूसरी चीज, फेसबुक पे आई थिंक नोट डाउन कर लें, दो ग्रुप्स हैं जहाँ पे आपको enormous amount of information मिल जाएगी scholarships की। Erasmus Mundus का एक ग्रुप है, Erasmus Mundus Association के नाम से, I think ये नीचे इन्होंने जहाँ से मैंने पिक्चर उठाई है बेसिकली वो ये नीचे लिखा भी हुआ, तो ये Erasmus Mundus Association है और स्कॉलरशिप नेटवर्क है, ये दो ग्रुप फेसबुक के। आई थिंक आप में से बहुत से लोग ऑलरेडी जानते होंगे या इसमें ऑलरेडी प्रेजेंट होंगे, लेकिन जो नहीं है ये दोनों ग्रुप लाजमी ज्वाइन कर लें। कोई भी क्वेश्चन हो अगर हमें नहीं पता होगा तो एटलीस्ट वहाँ पे बहुत सारे लोग हैं जो अभी इस प्रोग्राम में नहीं भी ऑलरेडी एनरोल है जिसमें आप अप्लाई कर रहे हैं, तो आपको डायरेक्ट जो है वो रेलेवेंट इन्फॉर्मेशन जो है वो बहुत क्विकली प्रोवाइड करते हैं, तो ये दो ग्रुप्स लाजमी ज्वाइन कर लें। उसके बाद दोबारा से की पॉइंट, CGPA ऑफ कोर्स, अगर आपने कोई रिसर्च प्रोजेक्ट या पब्लिकेशन है फिर तो मोर देन एनफ, IELTS और TOEFL इंपॉर्टेंट है, अचीवमेंट्स एंड अवार्ड्स, एंड एट द एंड नथिंग मोर बट एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज। उसके बाद ये जस्ट ओवरव्यू सा है कि हर साल कितने पाकिस्तानी जो है वो ऑलरेडी Erasmus Mundus में सेलेक्ट हो चुके हैं, ये पिक्चर मैंने इन्हीं ग्रुप से लिए, इन्होंने ये जो स्टेटिस्टिक्स हैं ये हर साल लगाते हैं कि हर प्रोग्राम में कितने पाकिस्तानी स्टूडेंट सेलेक्ट हुए, किस यूनिवर्सिटी से कितने सेलेक्ट हुए, तो अगर आप Erasmus Mundus के ग्रुप में जाएंगे तो आपको लास्ट ईयर की जो पूरी स्टेटिस्टिक्स हैं वो उन्होंने सारी बनाई हुई हैं, तो वो भी आपको सारी मिल जाएंगी वहाँ से। फिर लास्ट ईयर आप देख सकते हैं कि 141 स्टूडेंट्स जो हैं वो सेलेक्ट हुए, तो इट्स गुड के जो है स्टूडेंट्स जो है वो लास्ट 3-4 ईयर से वो इंक्रीज हो गए, क्योंकि आई थिंक अवेयरनेस और जो स्टूडेंट्स में जो वो इंफॉर्मेशन है वो अच्छी तरह सर्कुलेट हो रही है, गाइडेंस अवेलेबल है, तो जो है वो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स जो है वो इंक्रीज हो रहा है ज्यादातर, उनका मोटिवेशन ऑफ स्टूडेंट्स वो भी इंक्रीज हो रहा है, तो इस वजह से ये नंबर जो है इंक्रीज हो रहा है जो कि अच्छी चीज है। ये कुछ लिंक्स मैंने कॉपी पेस्ट किए हैं Erasmus Mundus की वेबसाइट के, कोर्सेज के, मानो Erasmus Mundus स्टूडेंट्स एलुमनाई के, यूरोप सीवी का, स्कॉलरशिप नेटवर्क का, जो अभी मैंने सारी चीजें आपको बताई हैं वो यहाँ भी आपको मिल जाएंगी। उसके बाद जो Erasmus Mundus के अलावा एक स्कॉलरशिप है ये KIC और इनो एनर्जी, ये मोस्ट रेलेवेंट है सस्टेनेबल एनर्जी और एनर्जी और रिन्यूएबल एनर्जी और न्यूक्लियर एनर्जी और इस तरह के प्रोग्राम्स हैं, ये Erasmus Mundus के अंडर नहीं आते लेकिन ये एक सेपरेट वेबसाइट है इनकी, लेकिन इनकी जो स्कॉलरशिप है वो भी बहुत कंपेटिटिव है, क्योंकि उसका जो फाइनेंशियल काइंड ऑफ थिंग है वो सिमिलर है Erasmus Mundus के, तो आप इसको भी देख सकते हैं, इसकी मैं डिटेल में नहीं जा रहा, लेकिन अगर आप इसका ये लिंक चेक करेंगे, क्योंकि यूजुअली जहाँ पे हमें स्टूडेंट्स मिलते हैं जो इनो एनर्जी और इस तरह के प्रोग्राम्स में बहुत ज्यादा पाकिस्तान से बच्चे और UET लाहौर से आई नो मेनी स्टूडेंट्स जो इनो एनर्जी में है, और यहाँ पे आई थिंक एक ऐड नहीं है बट यह आगे है वो 15 से अली है, अली रजा,
वो आईफल आईफल फ्रांस आईफल को हमने डिस्कस नहीं किया, लेकिन आईफल जो है वो फ्रांस गवर्नमेंट जो है वो स्कॉलरशिप देती है जिसमें अब काफी पाकिस्तानी आ रहे हैं, पहले नहीं आ रहे, पहले इतना नहीं था लेकिन अब आ रहे हैं। तो अगर आपको आईफल की इन्फॉर्मेशन चाहिए तो वो आप 1-5 के स्टूडेंट है अली रजा, उनसे ले सकते हैं। ये लोग अपने प्रोफाइल कंप्लीट कर लेते हैं किसी वेबसाइट पर या फिर किसी स्कॉलरशिप के लिए, और अपने आपको मेंटली तौर पर प्रिपेयर कर लेते हैं कि हमने बाहर जाकर स्कॉलरशिप लेना है, कंपटीशन में आना है। देन दे विल सर्च फॉर आई मीन अदर सोर्सेज के स्कॉलरशिप और कहाँ कहाँ पर अवेलेबल है। तो ये जो एक्चुअली मोड है ये ओपन है सबके लिए, पूरे वर्ल्ड के लिए। खुद सर्च करके खुद आना पड़ेगा तो आपके लिए इजी हो जाएगा। पहले एक जगह अप्लाई करें, फिर मल्टीपल प्लेसेस पे भी आप लोग आ सकते हैं। एग्जैक्टली, क्योंकि अगर आप अच्छे इरास्मस के लिए तैयार हो रहे हैं, आपने डॉक्यूमेंट्स प्रिपेयर कर लिए हैं और आप अब वेट कर रहे हैं कि जी अभी या डेडलाइन बहुत दूर है, या आपने अप्लाई कर दिया, लेट्स से अब उसके बाद अप्लाई करने के बाद जाहिर है आपने वेट करना है, तो क्या करें आपकी दोबारा और अदर अपॉर्चुनिटीज को हंट करना शुरू कर दें, क्यों और जो अपॉर्चुनिटीज है मेन भी जो अदर अपॉर्चुनिटीज है उनकी भी डेडलाइन करीब ही हो तो आपके डॉक्यूमेंट्स रेडी होंगे तो आप उन्हें भी अप्लाई कर सकते हैं। तो वेट ना करें कि अब उसका रिस्पांस आएगा, वो नो होगी या यस होगी तो मैं बाकी अपॉर्चुनिटीज देखूंगा या देखूंगी। आप सारी अपॉर्चुनिटीज में ट्राई कर लें, एट द एंड लेट्स से अगर आप 2-3 जगह एक्सेप्ट हो जाते हैं तो उसमें आपके पास ऑप्शन है, जो भी आपको बेस्ट लगती है उसको आप चूज कर लें, लेकिन वेट ना करें, जो भी अपॉर्चुनिटीज है उसको हंट करें और उसमें अप्लाई करना शुरू करें। इवन एरास्मस में भी आप 3 प्रोग्राम्स में अप्लाई करते हैं, हर एक की डेडलाइन और हर एक की एक्सेप्टेंस डेट भी डिफरेंट होती है। कोई प्रोग्राम आपको बहुत जल्दी बता देता है कि आप एक्सेप्ट हो गए, और आप कई दफा जो है वो आप एक प्रोग्राम से ज्यादा में भी सेलेक्ट हो जाते हैं। जैसे मेरे केस में मैंने 2 में अप्लाई किया था, मैं दोनों में सेलेक्ट हो गई थी, तो फिर आपको एक सेलेक्ट करना पड़ता है और एक छोड़ना पड़ता है, और उसकी भी जो डेट्स होती है वो बड़ी डिफरेंट होती है, और इसमें समटाइम्स बहुत डिफिकल्टीज भी आती हैं। तो फिर जब वो फेज आएगा देन वी कैन गाइड के किस तरह एक प्रोग्राम सेलेक्ट करना है और किस बेसिस पे और क्या यूनिवर्सिटीज देख के। ठीक हो गया, अब हम थोड़ा सा मूव कर रहे हैं, टाइम हमारे पास में भी इतना ज्यादा नहीं है, लेकिन आई विल ट्राई कि मैं इसको विद इन 5 मिनट्स रैप अप कर दूं सारी चीजों को, ताकि फिर हमारे पास एटलीस्ट 15 मिनट्स जो है वो क्वेश्चन आंसर्स के लिए हो, डिस्कशन के लिए हो। तो मैं बहुत क्विकली अब जाऊंगा क्योंकि ये इरास्मस मंडल्स को हमारा मेन फोकस था, लेकिन अब जस्ट मैं आपको एक वो हिंट दूंगा कि ये ऑप्शन है इसको जाके हंट करें, ये ऑप्शन है इसको जाके हंट करें। अब यहाँ पे एक ओवरव्यू है मैप्स के लिए कि कहाँ कहाँ ऑप्शन है आपके पास। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये बेसिकली है साउथ कोरिया के लिए, आपके पास ये ऑप्शन है कि कोरियन गवर्नमेंट है, प्रोफेसर की अपनी स्कॉलरशिप और मैनी अदर्स है, मैक्स है जापान की, उसके बाद चाइना की स्कॉलरशिप है, उसके बाद ऑस्ट्रेलिया की है, टर्की की है, ये इरास्मस की और यूरोप की जो मैं बता चुका हूँ, उसके बाद जर्मनी की है जो कि एक ऑप्शन है जो मैं अभी आपको थोड़ी सी एक्सप्लेन कर दूंगा, उसके बाद फुलब्राइट है ऑफ कोर्स जो हम इसमें कवर नहीं करेंगे, लेकिन ये है कि इसको आप जो है वो जरूर हंट करें, इसके ऊपर इंफॉर्मेशन लें स्कॉलरशिप नेटवर्क ग्रुप से और इसको देखें कि आप इसमें कब अप्लाई करेंगे, कब ओपन होगी। एक चीज ऐड कर दें कि मैक्स जापान मनी में भी 1-5 का एक बच्चा गया है, तो आप उससे ले सकते हैं। सीएससी में भी 1-7 से भी गए हैं, और इस तरह आप सीनियर से ले सकते हैं। तो आपका जो लिंक या हुकअप है ना वो ये कह लें रिलेशनशिप को डेवलप करना आसान होगा कि आप भी क्यूईटी के, तो मैं भी क्यूईटी का हूँ, आप मेरे सीनियर, आप प्लीज इस बारे में गाइड कर दें, मैं इंटरेस्टेड हूँ। अगेन वो भी आपको कोई जीरो से बताने की कोशिश नहीं करेंगे, वो कहेंगे आप किस चीज़ में इंटरेस्टेड है, आप बताओगे मैंने यहाँ तक काम कर लिया हुआ है, अब उससे आगे मुझे प्रॉब्लम आ रही है तो यहाँ मेरी हेल्प आउट कर दें। तो जैसे ये सर बता रहे हैं कि अपने सीनियर्स को सर्च करें और जहाँ पे आप जाना चाह रहे हैं उनके प्रोफाइल्स वगैरह चेक करें, और सर्च करने के बाद जो क्वेश्चन रेलेवेंट है वो पूछें प्लीज। ठीक है, तो ये यहाँ पे इस स्लाइड में बेसिकली मैंने आइडिया दिया इरास्मस के अलावा साउथ कोरिया एक ऑप्शन है, और उसमें आपके पास एक जो डिफरेंट चीज है कि यहाँ पे कोरियन गवर्नमेंट और यूनिवर्सिटी की ये सारी स्कॉलरशिप्स हैं जो कि बड़े प्लस पॉइंट है, इसमें आप इसको ट्राई करें, इसको एक्सप्लोर करें कि क्या अपॉर्चुनिटीज है। लेकिन यहाँ पे प्रोफेसर की स्कॉलरशिप भी होती है, प्रोफेसर की अपने पास फंडिंग होती है, आप उसको ईमेल करते हो, तो अगर उसके लगता है कि आप रेलेवेंट हो, आपकी प्रोफाइल अच्छी है, आप मोटिवेटेड हो, तो वो आपको अपने पास से जो उसकी फंडिंग होती है उससे वो आपको स्कॉलरशिप देता है, आप जाकर आप मास्टर्स कर लेते हैं। तो साउथ कोरिया में ये चीज थोड़ी सी डिफरेंट है।
सर एक नहीं क्वेश्चन मैं यहीं पे रोका हुआ पूछना चाहता हूँ कि क्या एरास्मस मेंडिस की स्कॉलरशिप में भी इस तरह होता है कि पहले प्रोफेसर को ईमेल करके आप उनसे कोई अपॉइंटमेंट वगैरह या कोई परमिशन ले लेते हैं फिर अप्लाई करते हैं? एरास्मस में कुछ ऐसा नहीं है। अभी जैसे मैंने आपको बताया था कि आपने प्रोग्राम की वेबसाइट पर जाना है, हर प्रोग्राम की वेबसाइट पर जाके मतलब से 3 प्रोग्राम आपने सेलेक्ट किए हैं, तीनों की अलग अलग वेबसाइट है, तीनों की वेबसाइट पर जाएं, वहां पे ऑनलाइन एप्लीकेशन है वो फिल अप करें और जस्ट आपने एडमिशन के लिए भी अप्लाई कर दिया उसी के थ्रू और आपने स्कॉलरशिप के लिए भी अप्लाई कर दिया और आपको किसी प्रोफेसर किसी से कोई कॉन्टेक्ट करने की जरूरत नहीं है और एफिशिएंसी शो करने के लिए करना भी नहीं है। वो इस चीज को नेगेटिव लेंगे क्योंकि वो इस चीज को डील करने के लिए नहीं बैठे हुए, वो कोऑर्डिनेटिंग यूनिवर्सिटी है, कोऑर्डिनेटर है, वो इस चीज को लीड करेगा और वो खुद डिसाइड करेंगे, तो आपको किसी से कॉन्टेक्ट करने की जरूरत नहीं है अंटिल अनलेस वो आपसे कॉन्टेक्ट करें, कोई उनको इन्फॉर्मेशन चाहिए, कोई क्वेश्चन है, कोई डॉक्यूमेंट मिसिंग है या जो भी है, फिर आपने रिस्पॉन्ड करना, अदरवाइज आप उनसे कोई किसी किस्म का कॉन्टेक्ट नहीं करना। लेकिन साउथ कोरिया में ये ऑप्शन है कि आप प्रोफेसर से कॉन्टेक्ट करें, उनको ईमेल करें और ये मैंने थोड़ा सा हिंट दिया कि कैसे आपने प्रोफेसर फाइंड करना है, यूनिवर्सिटी आपको फेवरेट सब्जेक्ट के बेस पे, प्रोजेक्ट के बेस पे, किसी कीवर्ड के बेस पे प्रोफेसर को फाइंड करें, यूनिवर्सिटी में जाएं, प्रोफेसर को ढूंढें, उसका ईमेल देखें और उसको ईमेल लिखें प्लस अपनी सीवी अटैच करें, ये दो चीजें हैं। और अभी मैं थोड़ा सा ईमेल का ब्रीफली थोड़ा सा बता दूंगा कि किस तरह की होनी चाहिए और फिर यह कि आप ईमेल सेंड करके उसे ले सकते हैं और उसके अलावा स्कॉलरशिप्स में उनकी गवर्नमेंट की भी स्कॉलरशिप है और उनकी हर यूनिवर्सिटी की भी स्कॉलरशिप है, तो साउथ कोरिया में अपॉर्चुनिटीज बहुत ज्यादा है और रिसर्च एनवायरमेंट बहुत अच्छा है, तो अगर आपको लगता है कि ठीक है राशन तो है ही लेकिन मैंने और भी जगह हंट करनी है तो साउथ कोरिया इज अ गुड ऑप्शन। उसके बाद जर्मनी का मैंने कहा था कि इसमें सेल्फ फाइनेंस पे, क्योंकि यहाँ पे यूजुअली मास्टर्स के लिए स्कॉलरशिप नहीं होती बल्कि इनकी ट्यूशन फीस जो है वो बहुत कम होती है या होती ही नहीं, लेकिन इनकी कंडीशन ये होती है कि आप ब्लॉक अमाउंट होता है वो लेट्स से यहाँ पे लिखा हुआ कि 10,400 यूरोस आप ब्लॉक करवा देते हो एक अकाउंट में इतनी मनी और फिर आप वीजे की अप्लाई करते हो, यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेते हो, आईएलटीएस ये सारी कंडीशंस पूरी करते हो, फिर जब आपका वीजा लग जाता है आप आते हो तो ये जो आपने ब्लॉक अमाउंट रखाई होती है इसमें से आपको मंथली 800 यूरो जो है वो आपको मंथली मिलते रहते हैं, तो ये पैसे आपके लिए हैं लेकिन ये आपको ब्लॉक करवाना पड़ते हैं कि आप यहाँ पे जब आओ तो आपके पास फंडिंग सोर्स हो, तो इसकी ये ड्रॉबैक है थोड़ा सा। लेकिन अगर आपको लगता है कि आप इतना अफोर्ड कर सकते हो तो फिर आप जर्मनी में चांसेस हैं क्योंकि जर्मनी की बहुत सारी यूनिवर्सिटीज हैं, तो आप उसको हंट कर सकते हो डिफरेंट प्रोग्राम्स डिफरेंट यूनिवर्सिटीज, उसमें अप्लाई करो, यूनिवर्सिटी एडमिशन के लिए एडमिशन हो जाता है, तो फिर फर्दर ये होता है कि आप ये ब्लॉक अमाउंट करवाओ, उसके बाद वीजे के लिए अप्लाई करो, आपका वीजा लग जाता है तो आप जर्मनी जाकर मास्टर्स कर सकते हो। और दूसरा ये है कि जर्मनी में लैंग्वेज का बैरियर है थोड़ा, लेकिन अगर आपको लगता है कि आप लैंग्वेज सीख सकते हो जर्मन थोड़ी बहुत, तो उससे ये होता है कि आपको पार्ट टाइम जॉब्स की बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज हैं, तो उससे ये होता है कि अगर आप अर्निंग करना चाहो कुछ पार्ट टाइम जॉब से तो ये है कि आपका जो लिविंग एक्सपेंसेस है वो आप पार्ट टाइम जॉब से निकाल लेते हो और वो जो आपके 800 यूरो जो आपके ब्लॉक अमाउंट से होते हैं वो आप सीधे सीधे सेव करके वापस भेज सकते हो अगर आपने लग से कहीं से बोरो किए हुए हैं जो भी किए होगा, तो जर्मनी एक अच्छी ऑप्शन है लेकिन उसका सिर्फ ड्रॉबैक थोड़ा सा ये है कि आपको इनिशियली एक अच्छी खासी अमाउंट ब्लॉक करवानी पड़ती है जो आपको बाद में पर मंथ आपको ही मिलेगी, मतलब किसी और के नहीं है। जितना हमारा एक्सपीरियंस है स्टूडेंट्स का जर्मनी में, सिर्फ अगर आपने ब्लॉक अमाउंट कर दिया तो आप बहुत अच्छी यूनिवर्सिटी से मास्टर्स कर सकते हैं, देन उसके बाद आपके पास बहुत ज्यादा अपॉर्चुनिटीज होती हैं फॉर जॉब, और अगर आप लैंग्वेज सीख लेते हैं तो फिर तो बहुत ज्यादा अच्छी जॉब्स मिल जाती हैं। इवन मास्टर्स के दौरान भी आई नो बच्चे बहुत अच्छी अच्छी जॉब्स कर रहे हैं और 800 यूरो जो आपको मंथली आपके ही पैसों से मिलता है वो उससे ज्यादा अर्न कर लेते हैं पार्ट टाइम जॉब करके, तो अगर आपके पास इतनी अमाउंट है एकदम जमा कराने के लिए तो आई थिंक इज द बेस्ट ऑप्शन। यस, और उसके बाद चाइना की स्कॉलरशिप है, लेकिन अब मसला ये है कि चाइना की स्कॉलरशिप पहले इंडिपेंडेंट थी, मतलब आप चाइनीज गवर्नमेंट के जो वेबसाइट थी उस पर अप्लाई करते थे, लेकिन आप बेसिकली ये टेक ओवर कर लिया HEC ने, अब आप HEC के थ्रू चाइनीज गवर्नमेंट स्कॉलरशिप पे अप्लाई करते हो और HEC की हमेशा ये कंडीशन होती है कि जिस भी स्कॉलरशिप के लिए, क्योंकि आई थिंक हंगरी की भी है और एक और स्कॉलरशिप है जो HEC डील करता है, तो HEC की हमेशा ये कंडीशन ये होती है कि आपकी डिग्री जब कंप्लीट होगी तब अप्लाई कर सकते हो, तो जो अभी करंटली 7th semester के स्टूडेंट्स हैं वो अप्लाई नहीं कर सकते, लेकिन अगर जो ग्रेजुएटेड स्टूडेंट्स हैं वो इस सेशन को अटेंड कर रहे हैं वो HEC को वो माइंड में रख सकते हैं और जब भी आई थिंक HEC ये October-November में आई थिंक ये ओपन होगी तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन जो करंटली जो अभी 7th semester में है वो अप्लाई नहीं कर सकते, तो काइंडली वो ट्राई ना करें, वो नेक्स्ट ईयर जब ग्रेजुएट हो जाएंगे तब अगर वो उनको लगता है कि अगर उनकी कहीं एप्लीकेशन एक्सेप्ट नहीं हुई जो अभी इस साल उन्होंने अप्लाई किया था तो वो नेक्स्ट ईयर चाइनीज गवर्नमेंट स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई कर सकते हैं। बट आई थिंक
उन्होंने क्लियरली लिखा हुआ है कि जिनकी डिग्री कंप्लीट हुई है वो अप्लाई करें, तो आई एम नॉट श्योर कि एचईसी का इसमें क्या रूल है। तो अगर आप स्टिल अप्लाई करना चाह रहे हैं तो देखो वेरीफाई करवा लें एचईसी से कॉन्टेक्ट करके कि आप 7th सेमेस्टर में हैं या 8th सेमेस्टर में, तो क्या आप स्टिल अप्लाई कर सकते हैं या नहीं कर सकते। उसके बाद एक ये अपॉर्चुनिटीज है, इसमें आई थिंक काफी लोग अप्लाई करते हैं और अब इसमें भी काफी ज्यादा कॉम्पिटिशन हो गया है, क्योंकि टर्की का फायदा ये है कि ये यूरोप के बहुत पास है, तो एटलीस्ट ये है कि स्टूडेंट जो है वो यूरोप में एटलीस्ट विजिट कर सकते हैं, और अगर वहाँ पे एक्सचेंज की अपॉर्चुनिटीज है तो आप यूरोप में एक्सचेंज के लिए आ सकते हैं। तो ये भी एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है, फुली फंडेड है, हर चीज आपकी फंडेड है, मंथली स्टाइपेंड है, ट्यूशन फीस है, अकोमोडेशन देते हैं, एयर टिकट देते हैं, हेल्थ इंश्योरेंस, और उसमें अगर आपका जीपी है तो 75% से ज्यादा हो। लेकिन इसमें एक चीज ये है जो याद रखना कि एक साल का आपको टर्किश लैंग्वेज का कोर्स करना पड़ता है, मतलब अगर 2 साल का मास्टर है तो आपकी 3 साल में डिग्री कंप्लीट होगी, क्योंकि आपको 1 साल का टर्किश लैंग्वेज कोर्स करना है। इधर अगर आपका कोर्स टर्किश में फिर तो जाहिर करना ही करना है, लेकिन अगर आपका कोर्स इंग्लिश में भी है तो भी आपको कोर्स करना है, तो ये ध्यान में रखना कि आपको 3 साल का मास्टर होगा। और ये मैंने नीचे लिंक दिया हुआ है जहाँ से आपको एप्लीकेशन और उसकी डेडलाइन सारी चीजें जो इन्फॉर्मेशन है वो सारी यहाँ से आपको मिल जाएगी। उसके बाद एक और यूरोप का ये कंट्री एस्टोनिया, तो यहाँ का एक बेनिफिट ये था कि यहाँ पे अभी इवन आई थिंक हमारा 1/4 टेक्नोलॉजी का स्टूडेंट है पीएचडी का, तो अगर आपको यहाँ पे इंटरेस्ट बनता है तो आप उससे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, उमैर नाम है उसका। और यहाँ का फायदा ये है क्योंकि ये बहुत लिविंग जो है यहाँ पे बहुत चीप है, स्टिल यूरोपियन कंट्री है, यहाँ की एक यूनिवर्सिटी है जो स्टिल टॉप 300 में आती है, तो अगर आप यहाँ पे अप्लाई करते हो और आपका एडमिशन हो जाता है तो यूनिवर्सिटी जो है वो आपको ट्यूशन फी दे देती है, और दूसरी चीज जाहिर आपको लिविंग के लिए चाहिए, और यहाँ पे लिविंग एक्सपेंसिस जो है वो बहुत कम है, 200-300 यूरोस में आप इजीली सर्वाइव कर सकते हो। तो अगर आप पार्ट टाइम जॉब करते हो या इवन अगर आप जॉब नहीं करते, आपको फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग हो, फैमिली आपको सपोर्ट कर सकती है, तो आई थिंक 40,000 euros, 30-40,000 euros is, I think, not too much to stay in Europe. So I think so आप easily afford कर सकते हो, तो ये एक opportunity है जिसको आप explore कर सकते हो। लेकिन इसका भी एक थोड़ा सा drawback है जो मुझे पता था, I am not sure, but now कि पाकिस्तान में एस्टोनिया की embassy नहीं थी, तो मसला ये होता है कि आपको किसी और कंट्री में जाके जहाँ पे उनकी एम्बेसी हो वहाँ पे वीजा अप्लाई करना पड़ता है, तो ये थोड़ा सा ध्यान में रखना कि आप उमैर से कांटेक्ट कर सकते हो कि वो कैसे गया वहाँ पे, उसमें वीजा हो सकता है वहाँ पाकिस्तान में उन्होंने किसी और एम्बेसी में ऑप्शन दे दिया हो कि आप उसी एम्बेसी में एस्टोनिया की भी अप्लाई कर सकते हैं वीजा, तो ये थोड़ा सा आपने वर्कआउट कर लेना है। लेकिन ये अच्छी अपॉर्चुनिटी है, ईजी अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि बहुत सारे लोग अभी शायद इस तरफ जा नहीं रहे, तो अगर आपको लगता है कि आपकी प्रोफाइल थोड़ी सी वीक है, आप अभी अदर अपॉर्चुनिटीज भी नहीं कर सकोगे, तो आप ये एक अपॉर्चुनिटी है जिसको एक्सप्लोर कर सकते हो, स्टूडेंट से कॉन्टेक्ट कर सकते हो, अपॉर्चुनिटीज देख सकते हो, स्कॉलरशिप देख सकते हो, और अगर आप फाइनेंशियली थोड़े से स्ट्रॉन्ग हो तो आप इवन सेल्फ पे भी सर्वाइव कर सकते हो इजी। और ये है कि एक इमर्जिंग कंट्री है अभी विद इन यूरोप, सो आपके पास अपॉर्चुनिटीज बहुत होंगी, अगर आप बाद में स्टे करना चाहते हैं यूरोप में या जॉब ढूंढना चाहते हैं तो काफी अपॉर्चुनिटीज होंगी बिकॉज स्टिल इमर्जिंग। ओके, सो एक चीज और मैं भूल गया कि जो स्टाइल है बेसिकली वो एस्टोनिया की एक यूनिवर्सिटी ने डेवलप किया है, तो इट्स नॉट लाइक कि इसको कोई जानता नहीं है इस कंट्री को, इनकी जो आईटी स्किल्स है स्पेशली वो बहुत फेमस है, हमारी केमिकल इंजीनियरिंग है, लेकिन स्टिल ये कंट्री जो है वो एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है। उसके बाद मैं ब्रीफली जाऊंगा कवर ईमेल पे, लेट्स से अगर आप इंटरेस्टेड हैं साउथ कोरिया के लिए और आप ईमेल लिखना चाह रहे हैं प्रोफेसर को कि मैं कैसे कॉन्टेक्ट करूँ, तो उसमें ये कुछ थोड़ी सी मैंने गाइडलाइंस लिखनी है, आप थोड़ा सा इंट्रोड्यूस करें ब्रीफली, आपकी ईमेल टू द पॉइंट होनी चाहिए और जितनी शॉर्ट हो सके उतनी हो, जितनी लंबी ईमेल होगी उनके पास इतना टाइम नहीं है कि वो बैठ के आपकी जो है वो 20 लाइन होगी या 30 लाइन होगी या 40 लाइन होगी ईमेल बैठ के पढ़ेंगे वो, तो जितनी शॉर्ट होगी टू द पॉइंट होगी उनके लिए आसान होगा गेस करना कि आप रेलिवेंट हैं, आप मोटिवेटेड हैं, आप जो है वो इंटरेस्टेड कैंडिडेट हैं या नहीं, तो ब्रीफली इंट्रोड्यूस करें। और उसके बाद अगर आपको लगता है कि आपने उस बंदे की थोड़ी सी रिसर्च पढ़ लें, किस टॉपिक पे उसकी रिसर्च है, आपका बैकग्राउंड उससे मैच करता है, तो थोड़ा सा हाईलाइट कर दें कि आपने लेक्चर कोई पेपर पढ़ा, आपकी अंडरस्टैंडिंग है कि आप उसमें फर्दर काम करना चाहते हो, उसको उसी लाइन में फर्दर कोई इंप्रूवमेंट करना चाहते हो, कोई आइडिया है तो वो लिख दो, उसका कोई रिसर्च पेपर हाईलाइट कर दो, थोड़ा सा लिंक करना कि क्यों वो आपको सेलेक्ट करे, क्यों आप उसकी रिसर्च में फिट होते, तो थोड़ा सा टेक्निकल लैंग्वेज में थोड़ा सा उसको लिंक करना। और जो इंपॉर्टेंट चीजें कुछ मैंने नीचे लिखी हुई है कि सब्जेक्ट ऑफ ईमेल जरूर लिखें, और ऐसा लिखें कि उसको सब्जेक्ट से पता चल जाए कि आप क्या करना चाह रहे हो,
like supervision, request for supervision of masters, master thesis or master program, is tarah ka. Aur yahan pe ye wahi cheez jo abhi humne letter of motivation mein likhi ki flatter ya beg karne ki zarurat nahi hai ki kindly mujhe de de, main bahut zarurmand hu ya mujhe yahan pe koi opportunity nahi mil rahi hai, yahan pe Pakistan mein jo hai wo bahut bure halaat hai, to aisa kuch likhne ki zarurat nahi hai, apni positive cheeze bataye bas. और इसमें कुछ चीजें ऐसी हैं जो बहुत एम्बिगुअस हैं, आपको कोई इंट्रोडक्शन नहीं है, आप जस्ट डिग्री पे चले गए हो और उसके बाद कुछ चीजें ऐसी हैं जो क्लियर नहीं है, तो ट्राई करें कि ये इसको थोड़ा सा गो थ्रू कर लें। प्लीज कहीं भी ईमेल करें रस्मस से रिलेटेड या किसी भी एप्लीकेशन किसी भी स्कॉलरशिप से रिलेटेड, तो ऐसी ईमेल्स चार्मिंग चार्मिंग एंजल और डॉल इस तरह वाली कोई ईमेल ना हो, आपका नाम हो या ऑफिशियल आईडी हो, मतलब इस तरह के सन कुछ इस टाइप के नेम्स बिल्कुल भी ना हो। सो दिस इज आवर लास्ट स्लाइड फाइनली। इसमें मैंने कुछ पॉइंट्स लिख दिए हैं कि अगर आपका सीजीपीए लोअर है और आप स्टिल चाह रहे हो कि आप एटलीस्ट अब्रॉड जाओ स्कॉलरशिप के लिए और फर्दर स्टडीज के लिए, तो क्या क्या चीजें हैं जो आपको माइंड में रखनी है जिससे आपकी प्रोफाइल स्ट्रॉन्ग हो सकती है, बेटर हो सकती है, चांसेस इंप्रूव हो सकते हैं। पहली चीज आईएलटीएस और टॉफल। जीआरई तो बहुत ही प्लस है, लेकिन जीआरई थोड़ा टफ होता है, उसकी प्रिपरेशन टाइम थोड़ा ज्यादा होता है, तो अगर आप कर सकते हैं मोर देन गुड, क्योंकि उससे ही होता है कि कुछ कंट्रीज ऐसे हैं जिसमें जीआरई मस्ट है। सऊदी अरब के लिए बहुत सी उसके लिए यूनिवर्सिटी के लिए जी आर ई मस्ट है, कुछ वेव ऑफ कर देते हैं लेकिन जी आर ई मस्ट है, यूएसए के लिए जी आर ई मस्ट है और आई थिंक एक बहुत सही सिंगापुर है उसके लिए जी आर ई है, यूएई का नॉट श्योर, यूएई में क्वालिफाई यूनिवर्सिटी वगैरह में आपको चाहिए लेकिन जी आर ई मस्ट नहीं है, होगा तो बेटर है, लेकिन जी आर ई कुछ यूनिवर्सिटी उनके लिए कंपल्सरी है जिसका मैंने आपको बता दिया, तो यूनिवर्सिटी भी देख सकते हैं काफी जो है ना, वो तो काफी है, वो तो अगर हम देखना चाहें तो बहुत सारी है, लेकिन हम लिस्ट में नहीं जा रहे अभी क्योंकि टाइम बिल्कुल शॉर्ट हो गया हमारे पास। उसके बाद ऑनलाइन कोर्सेज है, आई नो लॉट ऑफ स्टूडेंट्स जिन्होंने ऑलरेडी काफी सारे ऑनलाइन कोर्सेज किए हुए हैं, तो ये बहुत प्लस पॉइंट है, स्पेशली अगर आप कोई सॉफ्ट स्किल्स से रिलेटेड करते हैं या डिग्री से रिलेटेड करते हैं, तो कीप इट इन माइंड कि आप शॉर्ट कोर्सेज कर लें, रिसर्च पेपर पब्लिश कर लें, बट आई थिंक एट दिस लेवल ऑफ बैचलर समटाइम्स इट्स गेट डिफिकल्ट टू पब्लिश पेपर्स एट दिस लेवल, ये कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, लेकिन प्लस है, तो ये परफेक्टली ऑप्शनल है, अगर हो सकता है तो ठीक है, नहीं तो ना। उसके बाद है कि आ रहे, क्योंकि यूनिवर्सिटीज में आई थिंक अगर आपने बैचलर्स कंप्लीट कर लिया, कोई अपॉर्चुनिटी नहीं मिल रही है, तो आप प्रोफाइल इंप्रूव करने के लिए रिसर्च असिस्टेंटशिप की ऑप्शन होती है डिफरेंट यूनिवर्सिटीज में, कि आप एज एन आर ए ज्वाइन कर लेते हैं, उसमें आप रिसर्च करते हैं, तो उससे यह है कि आपकी प्रोफाइल इंप्रूव हो जाती है, आप पेपर भी पब्लिश कर सकते हैं, आप छुट्टियों में इंटर्नशिप कर सकते हैं। एग्जैक्टली, तो एचईसी स्कॉलरशिप्स हैं, एचईसी स्कॉलरशिप का फायदा ये होता है कि इसमें बाज़ार का कंपटीशन इतना ज्यादा नहीं होता, तो आप ये कर सकते हैं कि आप एचएससी स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई कर सकते हैं और उसमें चांसेस आपके ज्यादा होते हैं। और उसके बाद ये डिफरेंट कंट्रीज जो मैं आपको बता चुका हूँ, उसके अलावा आप पाकिस्तान में मास्टर्स कर सकते हैं, लेकिन ट्राई करें अगर पाकिस्तान से शुरू करें तो सीजीपी अच्छा हो और पब्लिकेशन हो ताकि आप फर्दर पीएचडी के लिए बाहर आ सकें। उसके बाद एक्सचेंज है, हाँ, और एक चीज मैं यहाँ हाईलाइट कर दूँ कि अगर आप बैचलर्स के बाद लेट से आप नहीं करना चाहते, लेकिन आप चाहते हैं कि मैं 2-3 साल बाद दोबारा मास्टर्स की तरफ आऊंगा, तो आपने करना ही है कि आप 2 साल के एक्सपीरियंस के बाद, डिफरेंट स्कॉलरशिप्स हैं जिनके लिए 2 साल एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है, तो आप 2 साल जॉब कर लें किसी इंडस्ट्री में, उसके बाद आप इन स्कॉलरशिप में अप्लाई करके 2 साल के एक्सपीरियंस की बेस पे आप मास्टर्स दोबारा कर सकते हैं, तो ये भी एक अपॉर्चुनिटी है। और लास्ट यही है कि अगर आप स्कॉलरशिप लेने जा रहे हैं तो कंटिन्यू ट्राई करते रहेंगे तो कहीं ना कहीं आपको मिल जाएगी स्कॉलरशिप। सो दैट्स इट, आई थिंक इफ वी हैव सम टाइम वी कैन गो फॉर सम क्वेश्चंस। ओके, थैंक यू वेरी मच अहमद शकील एंड उजाला, इट वाज वेरी वेरी इंफॉर्मेटिव एंड एन इंटरेस्टिंग टॉक। I believe that student might have got some very important points from this talk as well, and I'm sure that few of the student might have some questions regarding applying for Erasmus Mundus. So for this, I have allowed the mic access
to the students as well. So if you have any question, students, you can ask or raise your hands and then you can ask them. But meanwhile, I do want Ahmed Shakil to go back to his favorite slide, the one that he showed earlier at the start of the presentation. This one, yes, this one. It's my favorite slide too now, regarding applying Erasmus Mentors or other scholarships. So, I'll explain this. But I do want to point out to the students that there is a point mentioned here in this particular picture: laziness or lack of understanding. This is your major obstacle, basically, and it's rightly mentioned in this particular picture. So I think the students who get this scholarship, sometimes they don't have good CGPAs, but they are consistent and they are not lazy. They are hardworking. And that's why they just cross this barrier. So, I mean, I like this picture a lot. And I think every student who is applying for this or any scholarship, he should like keep opening up this particular picture again and again during the process of the scholarship, because he will get lots of motivation from this particular thing, because there are some obstacles when you start believing that you are not going to get any scholarship. But still, if you keep trying and you are consistent, then you will reach till the end. I'm pretty much sure about it. Yeah, so there's a question from Fahim. Fahim, you can unmute yourself and ask the question. Assalamu alaikum, sir. Sir, mera question tha regarding courses. Sir, aapne kaha ki aap courses ko add kar sakte hain jo ki aapki application ki jo hai strength ko badha sakte hain. Sir, mera question is tarah se tha ki let's say ke do log hain, उनमें से एक जो है और दोनों सेम कोर्स करते हैं, लाइक लेट्स से कि दोनों लोग जो है वो पाइथन से रिलेटेड कोर्स कर लेते हैं, एक जो है उनमें से वो एक क्रेडिबल ऑर्गेनाइजेशन से कोर्स करता है लाइक EDX या कोर्सेरा, और दूसरा जो है उनमें से वो इतनी यानी कि क्रेडिबल ऑर्गेनाइजेशन से नहीं करता, फॉर एग्जाम्पल फ्रॉम सम लोकल ऑर्गेनाइजेशन. तो सर आपको क्या लगता है कि ये किस हद तक आपकी एप्लीकेशन की जो है स्ट्रेंथ को मुतासर कर सकती है ये चीज़? अब इसमें इम्पॉर्टेंट चीज ये है कि लेट्स से अगर आपने कोर्सेरा या EDX या MIT ऑनलाइन कोर्स यहाँ से किया है, तो उनके लिए आसान ही होगा कि लेट्स से अगर वो देखना चाहते हैं कि आपने ये कोर्स किया है और इस कोर्स में आपने क्या पढ़ा है, तो वो उस वेबसाइट पे जाएंगे, कोर्स का ओवरव्यू सारा अवेलेबल होगा, वो एक मिनट में देखेंगे, उनको अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी कि अच्छा इस बच्चे ने ये पढ़ा. दूसरा बेनिफिट अगर आप दूसरे उसमें जाते हैं कि लेट्स से अगर आपने कोई लोकल किया है, तो उसका ड्रॉबैक ये होगा कि अगर उसकी कोई वेबसाइट या कोई इन्फॉर्मेशन अवेलेबल नहीं है, तो वो जस्ट बिलीव करना पड़ेगा आपके वर्ड्स के ऊपर. ठीक है, अगर आपने सर्टिफिकेट लगा दिया है, ठीक है, उनको पता चल जाएगा कि इसने ये बच्चे ने ये कोर्स किया हुआ है, लेकिन उनको ये इन्फॉर्मेशन शायद ना मिल सके कि इस कोर्स में आपने पढ़ा क्या, किस लेवल ऑफ एक्सपर्टीज तक आप गए हैं. तो ये ड्रॉबैक होगा कि एक बच्चे ने अगर फेमस से किया है, तो वो डायरेक्ट इन्फॉर्मेशन निकाल के देख लेंगे कि हाँ भाई इस बच्चे ने अच्छा इस लेवल का, इसने अगर ये पास किया हुआ है तो इसमें ये एक्सपर्टीज हैं. और एक बच्चे ने अप्लाई किया और वो लोकल की बेस पे, जिसकी कोई इन्फॉर्मेशन कहीं अवेलेबल नहीं है, जस्ट एक सर्टिफिकेट है, तो उसके लिए वो ये गैस करेंगे कि शायद पता नहीं अब इसने बिगिनर लेवल पे किया है, इंटरमीडिएट है या बिल्कुल एक्सपर्ट लेवल तक किया है, तो वो कंफ्यूज रहेंगे. तो ठीक है, अगर आपने लोकल से किया तो स्टिल एक प्लस पॉइंट भी रहेगा, लेकिन अगर आप दोनों कंपेयर कर रहे हैं, तो जाहिर है वो जो दूसरा वाला है वो थोड़ा सा अपर हैंड पे चला जाएगा, क्योंकि उसमें उनको आइडिया हो गया है कि ये इसका जो एक्सपर्टीज लेवल था इस कोर्स का, वो बिगिनर था या एक्सपर्ट था या इंटरमीडिएट था, कहाँ पे था. तो आई थिंक ये चीज है जो डिफाइन करेगी, अदरवाइज आई थिंक इट्स ऑलवेज बेटर कि अगर आपने लोकल किया है या किसी फेमस उससे किया है, इट डजंट मैटर, समटाइम्स इट इज इट इंप्रूव्स योर प्रोफाइल. लोकल भी लगाएं, हाँ अगर आपके पास है तो लगाएं, ये एडिशनल डॉक्यूमेंट्स में जाएगा, सोचे नहीं कि ये तो कहीं से पता नहीं चल सकता. हाँ ये है कि थोड़ा सा उनको मुश्किल हो सकती है, लेकिन स्टिल आपकी तरफ से तो एक एफर्ट है ना, उसको इग्नोर ना करें, आप अप्लाई करें उसकी बेसिस पे. अगर आप समर इंटर्नशिप्स करते हैं फॉर एग्जांपल डिपार्टमेंट में या बाहर, उसके सर्टिफिकेट्स हैं, आप वो भी अदर डॉक्यूमेंट्स में लगाएं. जी ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, और अहमद शकील ने इसका बहुत अच्छा आंसर दिया है. फहीम, इसमें मैं ना कुछ एक चीज़ आपको और भी ऐड करना चाहूँगा इसके अंदर, क्योंकि
पाइथन से रिलेटेड है, तो आई बीन डूइंग लाइक पाइथन फॉर ऑलमोस्ट 7 इयर्स नाउ. तो इसके अंदर ये देखें, आपने पूछा कि मैंने एक अच्छी सर्टिफिकेशन की, एक जगह से अच्छी सर्टिफिकेशन की है, दूसरी से बुरी की है, लेकिन मेरा आपसे क्वेश्चन ये है कि यू आपने पाइथन तो कर लिया, बट आपने क्या उसके ऊपर कोई ऐसी एप्लीकेशन बनाई है विच प्रूव्स योर सेल्फ? आप अगर वो एप्लीकेशन आपने बनाई है या इसी तरह से आपने कोई स्किल की है, उस स्किल से रिलेटेड कोई एप्लीकेशन आपने बनाई ही है, तो अगर आपके पास एप्लीकेशन वो है, तो इट डजंट मैटर विच इंस्टीट्यूट यू हैव टेकन टू डू दिस सर्टिफिकेशन, आपके पास एप्लीकेशन है तो आप दिखाएं वो, गिटहब पे पोस्ट करें उसको, गिटहब पे लगाएं और अपनी सीवी के ऊपर लगाएं कि ये देखें ये मैंने ये पूरा कोड ओपन सोर्स बनाया हुआ है, इसकी ये एप्लीकेशन है, ये करता है वो. कोई भी आपको उसकी ऑर्गेनाइजेशन से पूछेगा ही नहीं, फिर वो कहेगा ये बंदा सेल्फ टॉट है. तो उजाला ये बड़ा अच्छा पॉइंट आपने बताया कि अगर आपने पाइथन किया और कोई एप्लीकेशन डेवलप किया, तो फिर तो आपको मे बी से सर्टिफिकेट की भी जरूरत नहीं है, क्योंकि अगर आप उसको ये लिख देते हैं कि मैंने ये चीज डेवलप की और ये यहाँ चीज पड़ी हुई है, आप उसको रेफर कर दें, आपको लिंक दे दें या किसी भी तरह आप उसको रेफर कर दें, तो वो अगर उन्होंने चेक करनी होगी वो उस पर जाकर आपकी जो भी आपने एप्लीकेशन बनाई है उसे जाकर चेक कर लेंगे, उसका लेवल क्या है, उसमें कितना एक्सपर्टीज लेवल आपका क्या रिक्वायर था, तो आपको किसी भी इनो सर्टिफिकेट की जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि वो तो सेल्फ सर्टिफाइड है, दो क्वेश्चन है. फहीम आप बाद में पूछ लीजिएगा, आई थिंक क्रिएशन डॉट आर्ट फे, ये आप पहले पूछ लीजिए. प्लीज जब अप्लाई कर रहे थे तो ऐसा कोई नाम नहीं रखना, क्रिएशन, एंजल डॉल और ये सब चीजें. I think she's Javeria. Yeah. Go ahead. Javeria, can you hear us? Or maybe we cannot hear you. Yeah. Now you can hear me? Yes. Sir, Mike, there is no question, but I want some guideline from you. You know, there has been many uncertainties because of the COVID situations. So many of our students have not done some internships and research works. Even my research work was discontinued because of the COVID. So do you think there will be some, can be any other solution, because we have not done any internship and research work? Yeah. I already explained. At least for your research projects, let's say if you started something and in the middle Corona came and you were not able to continue, so at least you can mention that you were working on this project and you had a plan to do this kind of thing, or you had an objective or goal in mind, but you were not able to achieve it because of this COVID situation. So at least you can highlight this fact in your letter of motivation so that they know that, okay, you have idea at least related to this field. So that would be a plus point, especially for research projects. For internships, if you didn't do any internship, because then you cannot say anything about idea or objective, because for internship is totally different thing. So I think you can maybe mention, or maybe you can overcome these things by mentioning some extracurricular activities even more, like your soft skills, your leadership skills, your initiative skills, these kind of things, because you cannot mention anything about internships, or agree. But try to mention anything that you can mention about research projects or your lab projects, even if you were not able to complete it, but at least you can say that I started it with some goal or with some idea. So I think that will be even something. It's not, you can say, complete thing, but I think it will give them a hint that you have something in mind, or you even at least tried. But I think they now know as well, because this Corona situation was everywhere the same. Everything is affected. So I think they can accept that your things will get affected as well. So I think it's not a very big problem. Yeah, but I want to add one more thing. Like, मैंने अभी जैसे
उर्दू में बोलते हैं ताकि सबको समझ आ सके। जैसे मैंने अभी पीछे जब स्लाइड्स भी ओवरव्यू हो रही थी तो मैंने एक्सप्लेन भी किया था कि प्रोजेक्ट रिसर्च प्रोजेक्ट उससे रिलेटेड रिसर्च प्रोजेक्ट जरूरी नहीं है। फॉर एग्जाम्पल मैं एग्जाम्पल के साथ एक्सप्लेन करती हूँ, जब हमने 1.5 में सना के लिए अप्लाई किया था तो सना के लिए हमने एनर्जी के लिए अप्लाई किया था, जबकि उसका जो मास्टर मतलब जो ओवर हम उसको डील लाइक गाइडेंस दे रहे थे तो वो हम रिसर्च प्रोजेक्ट जो उसका फाइनल ईयर प्रोजेक्ट था वो जेल से रिलेटेड था, फूड एप्लीकेशन से रिलेटेड था। तो फूड एप्लीकेशन रिलेटेड एनर्जी में कोई भी लिंक नहीं था ना कुछ था, बट देन हमने ये डिसाइड किया था कि एक सब्जेक्ट पकड़ेंगे, उस सब्जेक्ट में से हम उसको एक्सप्लेन करना शुरू करेंगे कि उसका एनर्जी में इंटरेस्ट कैसे गया और क्या उसके गोल्स हैं या क्या उसके इंटरेस्ट है। फिर उस बेस पे क्योंकि एनर्जी में आपने लेटर और ऐसे भी लिखना होता है, सो आप जरूरी नहीं है कि आप रिसर्च प्रोजेक्ट लाजमी हो, क्योंकि मुझसे भी मुझे व्हाट्सएप पे बच्चे बहुत ज्यादा ये क्वेश्चन कर रहे हैं कि मैम हमने रिसर्च प्रोजेक्ट नहीं किया तो हम कैसे अप्लाई करें। सो प्लीज ये बात माइंड से निकाल दें कि आपके पास रिसर्च प्रोजेक्ट नहीं है तो आपने अप्लाई नहीं करना। और एक चीज यहाँ पे बड़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि बैचलर लेवल पे क्योंकि आपने बैचलर्स कम्प्लीट किया है, कम्प्लीट करने वाले हैं, तो यहाँ पे लोगों की मेंटालिटी ये है क्योंकि मेरी अपनी सुपरवाइजर से डिस्कशन है बाकी लोगों से, तो इवन जब वो पीएचडी के लिए स्टूडेंट हायर करते हैं ना जिन्होंने मास्टर्स किया होता है, तो मेरे सुपरवाइजर ने और बाकी लोगों ने मुझे ये बताया कि हम उनसे एक्सपेक्ट नहीं कर रहे होते कि उन्होंने पेपर पब्लिश किया हो या उन्होंने कोई बहुत हाई फाई रिसर्च की हो, क्योंकि वो अभी पीएचडी में आ रहे हैं। पीएचडी में आप जो है ज्यादा रिसर्च को एक्सप्लोर करते हो और पेपर पब्लिकेशन इस तरफ जाते हो, तो इवन बैचलर्स पे तो ये कोई बहुत ज्यादा मैटर नहीं करता। अगर है तो वेल एंड गुड है, अगर नहीं है तो वो ये एक्सपेक्ट नहीं कर रहे कि आपने बैचलर लेवल पे जो है वो 3-4-5 पेपर पब्लिश कर दिए और आपकी रिसर्च प्रोफाइल बिल्डअप होगी और आपने को बहुत अच्छे रिसर्च प्रोजेक्ट्स किए, वो ऐसे एक्सपेक्ट नहीं कर रहे। वो आपसे एक बेसिक चीजें एक्सपेक्ट करें कि एकेडमिक्स हो, आपके पास नॉलेज हो उस फील्ड का, आपके पास कम्युनिकेशन स्किल्स हो, आपने किसी कंपनी में अगर इंटर्नशिप किया तो थोड़ा सा आपको कंपनी का एनवायरमेंट हो जाएगा, नहीं की हुई तो भी कोई मसला नहीं है क्योंकि आपने यूनिवर्सिटी में तो सर्वाइव किया है, आपने इंटरेक्शन किया है, कम्युनिकेशन स्किल्स आपकी वहां पर भी डेवलप हुई है, तो इट डजंट मैटर। जो भी आपके पास प्रोफाइल में है अवेलेबल उसको आपने इफेक्टिवली हाईलाइट कर देना, जो चीज नहीं है उसको खुद से बनाने की जरूरत नहीं है कि बाद में वो जस्टिफाई ना हो। और समटाइम्स ही नेगेटिव इंपैक्ट भी आता है, लाइक आई नो फ्रॉम माय चाइनीज स्टूडेंट, जैसे सब सिलेक्शन हमारे बाद की सिलेक्शन हो रही थी तो काफी चाइनीज स्टूडेंट्स के ना 15-15, 20-20 रिसर्च आर्टिकल्स में नाम होते हैं और प्रोफेसर सर पकड़ के बैठ जाते हैं कि हाउ इज इट पॉसिबल कि बैचलर का स्टूडेंट जो है वो 15 आर्टिकल लिख रहा है या इतनी रिसर्च कर रहा है, बिकॉज बैचलर्स का एम ये नहीं है। सो ये नेगेटिव इम्पैक्ट भी चला जाता है। I think the question is being answered, so maybe we can move towards the next question, if there is. Yes, Fahim, I think Fahim has a question again. Sir, actually, मेरा question भी same था, बस मेरा perspective थोड़ा सा change था. Sir, मैं ये पूछना चाह रहा था कि जिस तरह COVID की situation थी, तो हमारे पास researches या internships वगैरह के तो experiences नहीं है. लेकिन अगर हम जो है ऑनलाइन कोर्सेज वगैरह, फॉर एग्जांपल आप क्रेडिबल ऑर्गेनाइजेशन से लाइक कोर्सेरा और ईडीएक्स वगैरह से आप कोर्सेज करके और आप जो है इनको ऐड करते हैं, तो आप किस हद तक उसको मेकअप कर सकते हैं, यानी कि जो लॉसेस हैं आपकी एप्लीकेशन में वो किस हद तक पूरे हो सकते हैं इनके थ्रू? ये थोड़ा सा क्वेश्चन जो है डिपेंड सब्जेक्टिव हो गया, क्योंकि ये डिपेंड करता है कि आपकी प्रोफाइल ऑलरेडी कितनी स्ट्रॉन्ग है और जो आपके कंपेटिटर्स हैं उनकी कितनी स्ट्रॉन्ग है, क्योंकि अब ये आप किसी भी तरह डिफाइन नहीं कर सकते कि जैसे मैंने 2 कोर्स किए तो ये इनफ है, मेरी प्रोफाइल को इम्प्रूव करने के लिए मैंने 4 किए तो क्या ये इनफ है, 6 कोर्स किए तो इनफ है, या मैंने 1 कोर्स किया है जो बिगिनर लेवल का है, 1 कोर्स किया है एक्सपर्ट लेवल का है, तो क्या ये इनफ है, तो ये थोड़ा सा सब्जेक्टिव है आई गेस, इसको आप डिफाइन नहीं कर सकते। लेकिन आप मेरे ख्याल से जितने ज्यादा कोर्सेज कर सकते हैं और वो अगर आपकी प्रोफाइल में एड अप कर रहे हैं, ऐसा कोर्स है जो किसी भी तरह आपकी प्रोफाइल को बेनिफिट नहीं दे रहा तो मैं उसको रिकमेंड नहीं करूंगा, लेकिन अगर वो किसी भी तरह आपकी आईटी स्किल्स को, आपकी अदर सॉफ्ट स्किल्स को, प्रेजेंटेशन स्किल्स और जो जो बाकी सॉफ्ट स्किल्स हैं और या आपकी जो एकेडमिक जो बैकग्राउंड है उसको इम्प्रूव कर रहा है, तो मेरे ख्याल से अगर वो जितने भी ज्यादा है उतने कम आपकी प्रोफाइल में वो प्लस पॉइंट ही एड होंगे, और अगर आपके कंपेटिटर्स में लेट्स से वो एक भी नहीं किया हुआ और आपने 2-3-4 कोर्सेज किए हुए हैं जो क्रेडिबल सोर्सेज भी नेट से जिसको देख सकते हैं और वो आपकी प्रोफाइल में ऐड अप भी हो रहे हैं, तो फिर जाहिर है वो फिर बेनिफिशियल तो है, लेकिन कितने बेटर रहेंगे या कितने ओवरकम कर सकते हैं ये थोड़ा सा आई थिंक डिफिकल्ट है डिफाइन करना।
Sir, there is one more thing that I would like to ask. सर एक्चुअली ऐसा है कि पिछले दो ईयर से तो ऐसा था कि कोरोना की सिचुएशन इस वजह से हम लोग जो है रिसर्चेज वगैरह नहीं कर सके थे, लेकिन अब जो है कुछ टाइम ऐसा है कि बेहतर हो गया सिलसिलाकार. तो सर अभी जो है जब एप्लीकेशन सबमिट हो रही है, बिकॉज लाइक एक मंथ या दो मंथ के अंदर जो है वो एप्लीकेशन क्लोज हो जाएंगी, तो जब हमने ऐड करना है तो यानी कि अगर हमारा रिसर्च प्रोजेक्ट अभी कंटिन्यूड है या अभी हमने आइडिया ही इनिशिएट किया है, तो वो उसको भी ऐड कर सकते हैं या सिर्फ कंप्लीटेड ही आपने ऐड करना है? नहीं नहीं नहीं, यही मैंने भी आपको बताया कि इवन अगर आपको कोई प्रोजेक्ट आपने पास्ट में भी किया था जो कोविड की वजह से कंप्लीट नहीं हो सका, लेकिन आपने शुरू किया था, वो भी आप ऐड कर सकते हैं. और आपने फाइनली ये प्रोजेक्ट तो करना ही है, इवन अगर आपने स्टार्ट किया है तो आप उसको इस तरह डिस्क्राइब कर दें कि ये अभी मैं फाइनली प्रोजेक्ट कर रहा हूं, ये उसके मेन ऑब्जेक्टिव्स हैं और मैं इस स्टेज तक अचीव कर चुका हूँ. लेट्स से मैंने एक्सपेरिमेंट स्टार्ट कर दिया या मैंने लिटरेचर रिव्यू स्टार्ट कर दिया है और ये हमारा मेन ऑब्जेक्टिव है इस प्रोजेक्ट को करने का, तो आप उसको हाईलाइट करें, क्योंकि आप लेटर ऑन में भी वो आपको इंटरव्यू, अगर आप इंटरव्यू स्टेज तक जाते हैं तो वो आपकी प्रोफाइल में लिखा होगा, तो वो आपको फिर अपडेट पूछ सकते हैं, ठीक है जी आपने लिखा हुआ कि आप प्रोजेक्ट कर रहे हैं तो आप वहां तक पहुंचे, तो वहां पर फिर आप उसको फर्दर एक्सप्लेन कर सकते हैं कि जी मैंने लिखा इतना था लेकिन अब मैं इस पे इतनी प्रोग्रेस कर चुका हूं ऑलरेडी. सो इट्स ऑलवेज बेटर कि आपका जितना भी कंप्लीट हो गया उसको इफेक्टिवली लिख दें और फ्यूचर गोल्स भी लिखें कि आप करना का क्या चाह रहे हैं इस प्रोजेक्ट में, तो उससे वो फ्यूचर वाली थिंग्स भी ऑलमोस्ट कवर हो जाएंगे. आप उसमें मेन ऑब्जेक्टिव लिख सकते हैं, टेक्निक्स लिख सकते हैं, कोई सॉफ्टवेयर प्रोग्राम यूज करने वाले वो लिख सकते हैं, कोई आपका मेन कोई नोवेलिटी अचीव करना चाह रहे हैं वो लिख सकते हैं, जो भी आप अचीव करना चाह रहे हैं वो आप उसमें हाईलाइट कर सकते हैं जो कि प्लस पॉइंट. इसमें मैं एक सॉरी उजाला, इफ यू वांट टू से समथिंग यू कैन डू इट. आई विल आई एम ऑल I just want to emphasize कि जो आप लिख रहे हैं वो आपको पता हो लाजमी, because अगर आप इंटरव्यू के लिए सिलेक्ट हो जाते हैं और वहां पे आप ब्लैंक हो जाते हैं तो ये ज्यादा नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ेगा. सो प्लीज जो लिखे उसका आपको लाजमी पता हो. इसमें मैं एक पॉइंट ऐड करना चाहती हूँ कि देखिए अब आपकी रिसर्च अगर नहीं हुई कोरोना वायरस की वजह से somehow, तो यू कैन द रिसर्च प्रोजेक्ट्स दैट यू आर डूइंग राइट नाउ इन योर फाइनल ईयर, दे आर आल्सो वेरी हेल्पफुल फॉर इम्प्रूविंग योर प्रोफाइल. तो आप उसको कंसीडर कर लें. और फिलहाल देखें हर बंदा की जो सी है ना वो उसकी कंस्ट्रेंट डिफरेंस होती हैं, उसकी डिफ़िकल्टीज डिफरेंट होती हैं. तो नाउ यू आर कम्पीटिंग विद द वर्ल्ड. Now you cannot say that I am sitting in a chemical engineering department and I have to compare myself with the students. तो आप पूरी दुनिया में हैं, अब देखें किसी जगह पे बिल्कुल खत्म हो चुका है कोरोना वायरस, किसी जगह पे आया ही नहीं, आप पाकिस्तान में कोरोना वायरस ही कोरोना वायरस है. तो ये जो सी रीज़न है कोरोना वायरस की, इट्स जस्ट अ लेवल ऑफ डिफिकल्टी दैट यू नीड टू क्रॉस. लुक टूवर्ड्स दैट हॉर्स एंड द गाय. दिस इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट स्लाइड दैट आई वॉन्ट टू एम्फसाइज ऑन. Keep remembering this slide. ये आपने भूल ली नहीं है स्लाइड, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए. तो आपने अपनी स्किल्स रिसर्च प्रोजेक्ट ऐड कर लिए, अगर आप रिसर्च प्रोजेक्ट नहीं कर रहे डिजाइन प्रोजेक्ट कर रहे हैं तो साथ में कोई मिनी रिसर्च कर लें अपने साथ फिलहाल. बट कीप ट्राइंग, डोंट बी लेजी, कीप हार्ड वर्किंग एंड देन यू विल क्रॉस दिस बैरियर. ठीक. अब इसमें यह है कि इफ एनी अदर स्टूडेंट हैज क्वेश्चन, आई थिंक वी गिव लाइक टाइम टिल 4:15 टू आवर ऑनरेबल गेस्ट स्पीकर्स, सो वी डोंट वांट देम टू लाइक स्पेंड मोर टाइम्स. सो व्हाट आई कैन सजेस्ट इज दैट इफ स्टूडेंट हैव एनी क्वेश्चन देन दे कैन गिव इट टू मी एंड आई विल ईमेल अहमद शकील और उजाला फारूक एंड आई थिंक दे विल रिप्लाई सेपरेटली एंड देन आई विल रिटर्न बैक टू योर क्वेश्चंस एंड आंसर. दैट विल बी लाइक आई थिंक मच बेटर. यस, परफेक्ट फॉर अस, परफेक्ट. या सो दीज टू गाइज आर लाइक द बेस्ट पर्सन राइट नाउ बिकॉज दे आर केमिकल इंजीनियर, दे स्टडीड फ्रॉम केमिकल इंजीनियरिंग पॉलीमर इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट, दे आर फ्रॉम यूईटी एंड दे हैव अवेलेबल ऑस्मोस मेंटर स्कॉलरशिप. सो देयर प्रॉब्लम्स वर ऑलमोस्ट द सेम एज योर्स नाउ. सो आई थिंक इफ यू हैव एनी क्वेश्चन देन जस्ट गिव मी इन रिटन फॉर्म एंड आई विल जस्ट शेयर देम ऑन ई मेल एंड देन दे विल हैप्पी टू हेल्प आई गेस. Yeah, but I think the most important thing is that they should do some hard work and homework before asking the questions. Yeah,
Yeah, I'll make sure that you will receive some immature questions. Okay, that's great. Yeah. Please ask the question as screenshot me WhatsApp कर दे मैडम ये वाला प्रोग्राम सही है सेलेक्ट करना प्लीज आपको think... ज़्यादा पता है I don't know. Yeah. So yeah, I think you have cleared this thing that don't ask raw question on WhatsApp. Ahmed has already have given an email ID. So that will be the official email ID that you guys can use. Yes. Okay, I think with that, I think we had a very good session. And I know that there are many questions are still need to be answerable, but in 2 hours, I think these two persons have tried their best to give you as much as knowledge they can. So yes. I think I am giving you a round of applause, but I think online I cannot show you that thing. So thanks to COVID situation. So and so. I think we will meet again somehow. Inshallah in Pakistan. Inshallah. And if we need any help, then I will contact you via email. So thank you once again. Thanks for coming and delivering such an informative session. Yeah, you're welcome. And thank you for arranging everything. It was nice to have interaction with the students after a bit longer time. Yeah. So it's good. Thank you very much. Okay. Okay. Bye-bye, Alan. I'll love this. Bye-bye, I'll love this. Excuse me, sir.